our this is the best thing that Ayurvedic doctor has a great opportunity, very, very great opportunity in this market, because all over world, other than Ayurveda, is only in India. And Ayurvedic graduate has a very good chance to popularize it. Main thing is that if you want to the practice properly, then you should learn all the sciences, means allopathy, Ayurveda, homeopathy, you learn it. And then conclude which is the good treatment. And meant that this is the great chance for the Ayurvedic doctors, because in allopathic surgeons, they are in crores. They are in crores. If you want to practice very good properly, you should find out the loophole of allopathic surgery and then practice it. If you know the Ayurveda, you can easily practice this analytical practice in very good conditions. Now, I come to the point, today's lecture, that Fisher in Anno. Fisher in Anno, this is the modern name. And I will show what is my Ayurvedic view, what I have learned Ayurveda, what Ayurveda, whatever it will be, it comes to me, that I will try to expose it to yourself and how to use it. When you practice, when you learn, that time there should be a one guru to you. If you get a proper guru, then you can practice properly. Without guru, you can't obtain the knowledge. So guru is more important, that he always express his knowledge to your students. And then if student practice that knowledge, then he get good results. This is my guru, my mother and father. And this is my teacher, which has given me good opportunity, good proper guidance. So I come to this point that Dr. M.B. Kotia is there, Dr. Kulwant Singh is there, Vaidya Ramesh Nanal is there, and modern doctor, Dr. Ravi Wakat. He is my guru. He has given me a proper guidance, how to practice, how to study, and how to use it in our practice. You know that properly. When you practice the analytical diseases, you find out that people always thinking about what is the treatment of fistula, what is treatment of the abscess. But you properly practice in the market, you always observe that Fisher and Anno patients is 80% patients. Mostly those patients get a pain, and pain factor is only in two diseases. First is abscess, second is Fisher and Anno. Where the patient need proper treatment yet immediately to relieve the pain. So this is the emergency treatment. This is a patient need a proper treatment immediately to relieve the pain. Second is the piles. In analytical patients, there is a 10 to 20% patient find out the piles. Fistula and abscess is 5% only. Rest of the disease is 5%. Such as in Ayurveda, there is nanatmak diseases are there. They express that Vata dosha diseases is 80%. Pitta dosha diseases is 40%. And Kapha dosha is 20%. This is depression. And gradually and simultaneously found that Vata dosha and analytical diseases has a great role. In analytical disease, Vata dosha is the great role. So you need to focus on the first disease for the proper treatment is the Fisher and Anno. Fisher and Anno is the most important disease. So many patients get in your practice of Fisher and Anno. So we come to the conclusion. See, this is the slides of Fisher and Anno. This is the Fisher and Anno. This is the sentinel piles. This is axial piles. Fisher and Anno is nothing but a longitudinal ulcer in the long axis. Now, if you want to practice properly, you should know what is the treatment in allopathic science. That in allopathic science, the etiology of the fissure is shows that the trauma, due to trauma, there is a sphincter spasm and that ischemia. In this disease, the disease is developed. And when you found the treatment, the treatments come to the main, only aim is to relieve the spasm
elicit ischemia and healing. This is the theory of the treatment. Now, what is the treatment? How to reduce spasm in modern medicine? That mechanically, they use the sphincterectomy or stretching of the annulus. Second, chemically, it is a GTN, glyceryl trinitrate, diltiazem, nifedipine, and neurogenic, that is the Botox injections. Now we come to, this is the figure of close lateral sphincterectomy. Sphincterectomy means to cut the some fibers of internal sphincter muscles. You, with the blade, yeah, with the needle, you can cut it without opening the whole tissue. And this is the posterior open sphincterectomy. First is the closed sphincterectomy. Second is the open sphincterectomy. At 6 o'clock, open the sphincter, take out externally and cut it, and then suture it. This is the open sphincterectomy. Now, this is the outcome of one good thing in modern science is that though so many doctors are practicing it, they observe the patient and they clearly given the data with this procedure. Suppose this is the what in 1965 up to 1997, this is the data, number of patients 95, 99, success rate is 95, recurrence is 16%, and incontinence is 3.2%. If you observe all this data, there is not a single only this patient, one of 1980, there have been 30 patients, the number of patients is less, success is 100, and rate is recurrence is 0 and incontinence 0. Other than there will found out that incontinence, recurrence, this is the main role in this procedure, that is outcome of this procedure. This is the outcome of lateral internal sphincterectomy. In this patient, you observe first is that the American 1980, he has treated 150 patients, 100% success, 1.3% recurrence, and 30 patients incontinence. So this is the, all his data clear that lateral internal sphincterectomy, it is not safe procedure. This is the main role, recurrence and incontinence of soil or gases is main complication in this procedure. And this is the outcome of midline sphincterectomy. This is the data same you have given, incontinence is there, recurrence is there. Main, as per modern science, gold standard procedure is the sphincterectomy. But this is the loophole of that procedure, recurrence and incontinence. Now we can think, can you treat the patient without sphincterectomy? Yeah, without these complications. We can talk it later. This conclusion, as per modern science, sphincterectomy remains the curative gold standard procedure, but complication is incontinence. GTN has a role of initial management, but it is the failure treatment and headache is the complication of it. Botox may be useful in selected patients where failure rate is more. Because in Botox, they inject the injection Botox and it paralyzes the internal sphincter fiber, but it is only for 3 months. It paralyzes the internal sphincter only for 3 months. So it is not clear completely cure the patient. And if you read the properly modern science books, I read that no perfect management in anal fissure. They are clearly mentioned that. When I read many times in Love and Belly, they have clear cut mentioned that etiology of the fissure is not yet unknown. Abhi tak fissure ki etiology kya hai? Abhi pata nahi chali hai. It is a clear cut written in the Levan Bullock. As per Ayurveda, if we think karya karan bhav, jab tak karan pata nahi chalta to karya nahi hota hai. Hame pata chalta hai ki karan kya hai. Agar hum karan mita denge to
कार्य ठीक हो जाए, पेशेंट ठीक हो सकता है, लेकिन एलोपैथी में जो लिखा है जो फिशर का ट्रीटमेंट, इसमें कॉज क्या है वही पता नहीं है। और उन्होंने जो प्रोबेबल कॉज दिया है फिशर होने का, हार्ट स्टूल एंड देर इज नो सपोर्ट फॉर द एनल कैनल, बोन सपोर्ट बैकवर्डली, इट टर्न्स बैकवर्डली एनल कैनल, दिस इज द प्रोबेबल एक्सप्लेनेशन आई एम गिवन, बट दैट इज नॉट द परफेक्ट। इफ यू वॉन्ट द परफेक्ट सोल्यूशन ऑफ द फिशर, बट इट इज इन आयुर्वेदा। Now we think that we treated the fissures, pies, wheels in at the anal region. Now so many patients know that here is the strength. It is like I have, this is given just explanation to you. Where is the strength of India? Strength of hello. गिरीश स्क्रीन पर ये कर रहा है कौन स्क्रीन के ऊपर? हाँ वो स्क्रीन का शेयर इधर से एडिट करना नहीं समझ रहा था। हेलो सर, क्या तरफ से ही हो गया? क्या हुआ? सर डिस्कनेक्ट ये हो गए। सर नहीं है अभी लिस्ट करने। Can you hear me? Yes, sir. Yeah. Now we come to the point, strength. Where is strength? जो आदमी की ताकत होती है वो कहाँ होती है? अगर हम अच्छी तरह से सोचेंगे तो ये गुदा में होती है, गुदा में। अगर हम गुदा के बीमारी के ऊपर काम कर रहे हैं तो यू मस्ट थिंक ऑफ इट दैट हाउ इज दैट। नाउ देयर इज द थर्ड पॉइंट इज सर, स्लाइड शो स्क्रीनशॉट स्लाइड शेयर करा सर। इट्स कंटिन्यू। स्क्रीन वर स्लाइड शो करा सर। स्क्रीन वर स्लाइड्स येत नाही। आई एम ऑडिबल? यस यू आर ऑडिबल सर। स्लाइड्स आर नॉट कमिंग ऑन स्क्रीन सर। दिसत ऑन स्क्रीन। पीपीटी प्रेझेंटेशन इज नॉट कमिंग ऑन स्क्रीन सर। हॅलो होल्ड करते मी कर सर। अजून नाही। हा चालेल। Okay. Yes, sir. Yes. Nagaji, are you there? Yeah, yeah. Audible, sir. Audible. Hello. Yes, continue, sir. Audible and screen sharing has also started. अरे. दिसतोय का तू? आवाज नाही येत तिकडे. सर येतोय आवाज. Join meeting. सर आवाज येतोय. प्रशांतला सांगा. हॅलो ठीक आहे लागले।
सर यू आर ऑडिबल सर परत डिस्कनेक्ट झाले Some net issue is here. I request everyone to just hold on. Hello. आवाज नाही येत आहे तुझ्या कडून अनम्यूट कर तुम्ही अनम्यूट करा बरं बहुतेक ते म्यूट झालं ठीक आहे मी बोल तिथ ना नाही येत नाही हा आता होत आता होत आता बोलायला लाग सर म्यूट राईट ओके येस स्टार्ट स्टार्ट इज ऑडिबल येस ऑडिबल आणि स्क्रीन येस ओके ओके Now we come to the conclusion. Now we talk about the strength. Where is the strength of body? Where is the site of the strength? The site of the strength, as per Ayurveda, it is in Guda. It is in a Buddha. And main thing is that now third point I comes to the BMS versus MS. BMS means Ayurvedic person, MS means allopathic science. Who is the great? Okay, here as per my opinion, Ayurvedic person is the great. Today I am stand here to the boost to the Ayurvedic people to show his power of the knowledge. As per that thing, BMS is the great person because he know the allopathic science and he know the Ayurveda. Right now, most of the Ayurvedic people, allopathic science is more known very well than Ayurveda. And MS people know only modern science. He is only one science. So Susrut always say that doctor should study all medical science because एक ही शास्त्र को पढ़ने वाला व्यक्ति शास्त्र के निश्चय को नहीं जान सकता इसलिए जितने बहुत शास्त्र पढ़े हो वही चिकित्सक शास्त्र को समझ सकता है What is the description in modern about the fissure? What is the description in Ayurveda? Then you conclude it and then treat the patient. So you must read all the science, but during the treatment do only one. And next thing is that sphincterectomy is audible, huh? Yeah. Yes, sir, yeah. Audible. Sphincterectomy. Little loudly if you can, sir. Oh, yeah, sphincterectomy is the worst treatment now because destroy the sexual life of man. Permanent weakness of the internal sphincter. Incontinence of gas and liquid and stool. Even after this sphincterectomy procedure, recurrence of fissure occurs. There is no pathy. Sir, audio voice.
Is our yes, sir. There is no pathy other than Ayurveda give the completely guarantee of no recurrence in the treatment. In modern science, we have written that I have shown it. Pentatomy, internal sphincter. We can't close the internal sphincter properly. As per our opinion, this is the allopathic science. This is the open. It is open all over the computer. Unstable. Sir, voice is not coming. Okay. डायरेक्ट इज बोलत सर अदरवाइज मग तो मोठा वाला लावू शकतो हेडफोन हेडफोन वापरून नो यस यस इट्स क्लियर नाउ करेक्ट व्हेरी क्लियर द इन्फॉर्मेशन ऑफ एलोपॅथिक सायन्स इट इज ऑन होल कॉम्प्युटर यू गेट एनी इन्फॉर्मेशन अबाउट द कॉम्प्युटर्स अबाउट द फिशर बट यू नेवर गेट द प्रॉपर इन्फॉर्मेशन ऑफ फिशर इन कॉम्प्युटर्स बिकॉज there is a difference between information and knowledge. All over the computer you get only information, not knowledge. So in the market there is a course name of the information technology and knowledge and not knowledge technology. So knowledge should be achieved by using the information, then you get the knowledge. So basic thing is that modern science, Fisher's treatments, Fisher's all these things, it is informative in the computers. Now, where is the correct solution of Fisher and Anu? Yes, it is an Ayurveda. And can it cure completely? Yes, it is 100% cure. Now, this is the Ayurveda. Ayurveda means, this is the clear picture of Ayurveda. In Ayurveda, you want to read a book, one page you should read properly. Then you get Ayurvedic informations. Okay. Main thing is that in Ayurveda, they are given Ashtamagat, means Vatvada Prameha Prameha Kustam Arsha Bhagadaram Ashmari Mudagarbasha Tata Ashtadaram. Isi agar Ashtamagat ne likha hai ki Arsh bhi likha hai, Bhagandar bhi likha hai, Ashtamagat means it's difficult to cure. Difficult to cure. Am Ayurveda ke hisab se isme dekhoge, to ये जो कुष्ठ है कुष्ठ छोड़ के जितने भी बीमारी है ये अपान के क्षेत्र में है सो यू हैव टू थिंक ओवर इट अपान वाइज नाउ वी कम टू द डेफिनेशन ऑफ अर्श अर्श मीन अरिवत प्राणानी श्रोणनाति इति अर्श जो आरी होती है आरी मतलब जो बुलक काट चलाते हैं उनके पास जो लकड़ी होती है उसके अंदर कील होती है जो बुलक को अच्छे जल्दी चलने से लेकर चुभाते हैं हमेशा जो चुभने जैसी वेदना होती है चुभने जैसी अरिवत वेदना होने के बाद आदमी हैरान होता है ऐसा जो बीमारी होता है उसको अर्श कहते हैं नाउ आप मॉडर्न के हिसाब से देखोगे तो इटियोलॉजी इज नॉट एट नोन बट प्रॉपर आयुर्वेदिक से हिसाब से देखे तो आयुर्वेदा परफेक्टली नो द एटियोलॉजी ऑफ द फिशर परफेक्टली नो द एटियोलॉजी ऑफ द फिशर दिस इज द जो एटियोलॉजी में लिखा है तो उसमें दो ही लिखा है एक आहार और विहार आहार और विहार तो आहार में होता है कि आहार कब लेना चाहिए आहार कब लेना चाहिए तो सिंपल थिंग भूख लगे तो खाना चाहिए देखो हाँ जो बीमारी होती है सब बीमारी होती है वो आहार विहार के कारण होती है जैसे आप देखो हम आदमी हैं आदमी से देखा जाए तो आप पेशाब अपने हिसाब से नहीं आती स्टूल अपने हिसाब से नहीं आता नींद अपने हिसाब से नहीं आती सिर्फ खाना एक है जो आदमी होते हैं सिर्फ खाना ही अपने हिसाब से खाते हो मतलब ये तीनों चीजें बॉडी के हिसाब से करते हो और खाना ही अपने हिसाब से खाते हो तो इसी कारण ज्यादातर बीमारी होती है
तो खाने में जो टाइप होता है, जैसा अमिताशन लिखा है, अमिताशन कि इंटेक ऑफ फूड इन स्मॉल अमाउंट, जो खाना खाना है बहुत अल्प खाना खाना है, अल्पाशन बोलते उसको। दूसरा होता है अध्यशन, जैसे इंटेक ऑफ फूड बिफोर द प्रीवियस फूड इज डाइजेस्टेड, अगर पहला खाना डाइजेस्ट नहीं हुआ उसके बावजूद तुरंत दूसरा खाना खाएंगे तो उससे डाइजेशन खराब हो जाएगा। तीसरा होता है विषमाशन, जैसे इंटेक ऑफ फूड इन अपोजिट डायरेक्शन, अपोजिट, जैसे बोलते हैं कि तिल तेल के तेल के साथ या नॉनवेज खाने के बाद दूध नहीं पीना चाहिए, जैसे विरुद्ध गुण हो जाते हैं, इसको बोलते हैं विषमाशन। दूसरा आहार जो होता है रुष्क और शुष्क, रुष्क और शुष्क आहार होता है, तो जिसमें इंटेक ऑफ फूड विच इज ड्राई एंड हार्ड इन नेचर, और मेन इंपॉर्टेंट होता है आखिर में वेग विधारण, सेपरेशन ऑफ नेचुरल अर्जेस सूत्र में लिखा है रोगोत्पादन अध्याय, रोग अनुत्पादनीय अध्याय, रोग अनुत्पादन जिस कारण रोग उत्पन्न होते हैं उसी में जो वेग विदारण होते हैं वेग के बारे में लिखा है। तो जैसा लिखा है कि मल वेग, मल का वेग आया और आपने रोकना गए नहीं, ऐसी कंडीशन हमेशा करते रहोगे तो पेशेंट को प्रतिशय होगा, शिरशूल होगा, पिंडिकाद वेस्टन होगा, ये ऐसे साइंस हो जाते हैं। सेक्सुअल इंटरकोर्स, दूसरा पुष्टायन, सिटिंग ऑन, सिटिंग ऑन एक्वर्ड पोजिशन, ऊंचे नीचे जगह पे बैठना है। दूसरा होता है ओवर एक्सरसाइज करना है, या फाइटिंग, इंटरनेट कनेक्शन, फाइटिंग बियॉन्ड आवर पावर, जैसे कोई आदमी बड़ा आदमी हो जो ताकतवान हो उससे हम फाइट करने जाए तो क्या होता है, उससे फाइट करने जा हम ताकत लगाते तो पहले अपना एनस क्लोज हो जाता है, अपना एनस क्लोज हो जाने के बाद ताकत लगती है जगह, जैसे हेवी वेट उठाने जाओ तो पहले एनस क्लोज होता है, ताकत लगती, फिर हेवी सामान उठाते हैं, तो एनस की जो ताकत है आदमी वो एनस में है, और ओवर यूज ऑफ दैट एनस इज द बेसिक कॉज टू डेवलप द एनोरेक्टल डिसीजेस, ओवर एक्सरसाइज या फाइटिंग बियॉन्ड द पावर्स। दूसरा होता है अग्निमान देव, और डायरेक्ट और इनडायरेक्ट ट्रॉमा टू द एनस, ये मेन कॉज होते हैं ज्यादातर ओवर यूज ऑफ एनस। दिस इज द परफेक्ट आंसर कि ओवर यूज ऑफ एनस ये लोगों के कारण होते हैं, ये बहुत सारे ऐसे अपने को पता नहीं चलता है कि बहुत, लेकिन एनस का रोल कितना इंपॉर्टेंट है इसके ऊपर से अपने को पता चलता है। तो मेन थिंग इज दैट कि जैसे मॉडर्न साइंस बोलते हैं कि हार्ड मोशन के कारण फिशर होता है, लेकिन मेरा ये कहना है हार्ड मोशन के कारण फिशर होता ही नहीं है। अगर हार्ड मोशन के कारण फिशर होना है तो प्रॉपरली ये थिंग, हर आदमी जब शौच जाता है, टॉयलेट के जाता है, तो उसी वक्त स्टूल का आगे का पार्ट होता है वो हार्ड ही होता है, थोड़ा आगे का पार्ट, फर्स्ट पार्ट, जैसे रेक्टम हो एनल कैनल में, इंटेस्टाइन में जो स्टूल पहला आएगा तो स्टूल पहले नीचे रहेगा, उसके बाद धीरे धीरे स्टूल आएगा तो टंकी भर जाएगी, लेकिन जो स्टूल आगे रहता है वो ज्यादातर रेक्टम में पड़ा रहने के कारण उसमें इंटेस्टाइनल विलय से वाटर खींचती है, इसी कारण प्राइमरी स्टूल का, स्टूल का आगे का पार्ट जो होता है वो हमेशा हार्डी होना है, वो हमेशा हार्डी होता है। अगर हम हर एक आदमी ऑब्जर्व करेंगे स्टूल पास करते तो आगे का पार्ट हार्ड होता है, बाद में पीछे का पार्ट सॉफ्ट होता है, तो हार्ड मोशन के कारण फिशर डेवलप होता ही नहीं है। हम सब लोग 12th पास किया है, फिजिक्स देखा है, केमिस्ट्री देखा है, तो फिजिक्स में लॉ में लिखा है व्हेन टू ड्राई सरफेसेस फ्रिक्शन टू ईच अदर एनर्जी इज क्रिएटेड, मतलब अगर स्टूल हार्ड हो फिश और पैसेज हार्ड हो, हार्ड मीन एब्सेंस ऑफ ऑयली मटेरियल, नॉट एब्सेंस ऑफ वाटर, नहीं, एब्सेंस ऑफ ऑयल, एब्सेंस ऑफ स्निग्धपना कम हो जाए, रुक्षता आ जाए उधर,
तो स्टूल हार्ड हो, एनल कैनाल रुक्ष हो, तब जाके फिशर डेवलप होता है. दिस इज द क्लियर कट थ्योरी ऑफ टू डेवलप द फिशर. और मेन थिंग इज दैट हार्ड स्टूल के कारण फिशर होगा तो सबको होना चाहिए, लेकिन कुछ लोगों को ही होता है. तो मेन थिंग इज दैट जैसे अभी आप समझो ये थ्योरी कैसी होती है. जैसे आप नहा स्नान कर लिया और फैन के नीचे बैठ जाओ तो फैन की हवा से अपना बॉडी सूख जाता है. तो अर्श भगंदर ये जो बीमारी होते हैं अनर्थों में, इसमें आयुर्वेद लिखता है कि और अग्निमांद्य बेसिक कॉज होता है, ग्रहणी अर्श अतिसार अग्निमांद निदान भूताहा. ये तीनों बीमारी में अग्निमांद्य बेसिक कॉज होता है. तो अग्निमांद्य के कारण जब पेशेंट्स का स्टूल अच्छी तरह से बनता नहीं है तो गैसेस ज्यादा पैदा होते हैं. तो गैसेस जब एनल कैनल से ज्यादा गैसेस पास हो जाए तो ड्यू टू दैट गैस एनल कैनल इज बिकम ड्राई. ड्राई मीन्स एब्सेंस ऑफ स्निग्ध, एब्सेंस ऑफ स्निग्ध. तो ये मेन थिंग होता है. तो जब उसमें हार्ड मोशन पास हो जाए तो ड्राइनेस के कारण, जो रुक्षता के कारण एनल कैनल ड्राई होगा तो फिशर डेवलप होता है. तो ये मेन फिशर होने का बेसिक थ्योरी है. अदरवाइज अग्निमांद्य के कारण होता है, ये जो आहार के सिस्टम बताया उससे अग्निमांद्य होता है. विहार के कारण जैसे बनाया है, अतिश्री सेवन, अपने से ज्यादा आदमी से ताकत लगाना, जैसे बार बार जाना है मोशन को, तो ओवर यूज एनस का होता है. तो इसी कारण वहां ड्राइनेस आ जाता है और ड्राइनेस आने के कारण फिशर डेवलप होता है. मुझे तो ये कहना है कि जैसे हम मॉडर्न एनल कैनल का स्टडी करते हैं तो उसमें लिखा होता है कि एनोरेक्टल ग्लैंड. बहुत सारे सर्जन बोलते हैं कि एनोरेक्टल ग्लैंड हैज नो यूज, एनल ग्लैंड नीड. बट मुझे थिंकिंग है कि अगर बॉडी में कहीं ना कहीं ग्लैंड हो तो उसका मेन फंक्शन होता है सिक्रेशंस, मेन फंक्शन होता है सिक्रेशंस. तो एनल ग्लैंड का भी कुछ ना कुछ फंक्शन तो होगा, लेकिन हम लोगों को अभी तक समझ में नहीं आया, इसी कारण हम उसको बोलते कि एनल ग्लैंड हैज नो फंक्शंस. ओके, दैट वे इट मे बी सीक्रेट, इसी कारण वो स्निग्ध हो सकता है. दिस इज द मेरी ये थ्योरी. तो आयुर्वेद में जो लिखा है कि वातजर्श लिखा है, तो वायु के कारण जो अर्श होते पर श्राव नहीं रहता है, अरुण वर्ण होते लाल रंग के नाना प्रकार. ये तो जो सेंटिनल पाइल्स है जिसको हम बोलते हैं मॉडर्न में, उसी के सब ये लक्षण दिए है, जिसमें कापास के फूल के समान, नील लाड़ी के समान, सूचीमुखी तीक्ष्ण मुख के समान, इसी के ये डिफरेंट टाइप्स ऑफ साइजेस ऑफ सेंटिनल पाइल्स लिखा है उन्होंने. तो उसी के मेन उन्हें लिखा है, क्या लिखा है उससे कि इन उपद्रव से पीड़ित मनुष्य शूल के साथ कठिन बल त्याग करता है, शूल के साथ कठिन बल त्याग करता है और कटी पार्श्व पीड़ा गुदा इसमें वेदना होती है. मैन दिस इज द नथिंग बट एज पर माय ओपिनियन दिस इज नथिंग बट फिशर एंड एनो विद सेंटरल पैक इज नथिंग बट अ वातजर्श. नाउ वातजर्श का जो ट्रीटमेंट बताया है कि अर्श है, वातज है, तो आपको सबको पता है कि मेन ट्रीटमेंट वात के ऊपर क्या है. वात के ऊपर क्या ट्रीटमेंट है, इज अ बस्ती. वात के ऊपर बस्ती मतलब ये सिस्टम लिखा है. तो इसमें वातज बोल अर्शों में स्नेहन स्वेदन वमन विरेचन अस्थि अनुवासन बस्ती विरुद्ध नहीं है. यहाँ क्या लिखा है, विरुद्ध नहीं है, मतलब ये ट्रीटमेंट करना है. तो हम देखो ना, हम जब बहुत बार ट्रीटमेंट करते हैं फिशर का, तो मॉडर्न के हिसाब से जाओ तो क्या बोलते हैं कि नहीं, एक जैसे आपने सब ड्रग बताया, एनोब्लिज जैसे क्रीम लगा दो, एक लैक्सिटिव दे दो, पेन किलर दे दो, कोई एंटीबायोटिक दो इन्फेक्शन, ये सब ट्रीटमेंट होता है. लेकिन और दूसरी बात डाइट की बात करते हैं, तो मोस्ट ऑफ द मॉडर्न थ्योरी मॉडर्न साइंस के कहा तैयार होता है, यूरोप ऑफ अमेरिका में तैयार होता है. वहां घंटी बज गए अमेरिका यूरोप में तो सब लोग इंडिया में काम चालू कर देते हैं. तो सबका उनका जो आंसर है वहां से आता है. तो बेसिक थिंग व्हाट इज डिफरेंस बिटवीन डाइट इन इंडिया और
एंड आउट ऑफ इंडिया. हम इंडिया के जो लोग इतने सुखी लोग हैं, हर रोज फ्रेश ग्रीन वेजिटेबल मिलता है, सब जो खाने फ्रेश खाते हैं. वेस्टर्न के लोग हैं ज्यादातर मैक्सिमम स्टोर्ड फूड खाते हैं. मॉल में फूड मॉल में महीनों महीनों पड़ा रहता है फ्रिज में, जिससे स्पेसिफिक ग्रेविटी बढ़ती है और मेन अदर थिंग्स. तो इसी के कारण वेस्टर्न में फाइबर नहीं होता है ज्यादातर, इसी कारण वो लोग पास करते हैं. और उससे क्या होता है, लाभ ज्यादा होता है पेट में, तो स्टूल कम हो जाता है, तो जिससे वो लोगों को टट्टी धोने के लिए पानी की जरूरत नहीं पड़ती. दे कैन यूज अ टिश्यू पेपर, दे कैन यूज टिश्यू पेपर. बट इंडियन आदमी खाना खाते हैं चपाती रोटी जो कुछ खाता है, इससे ये स्टूल पास करता है 500 ग्राम 600 ग्राम स्टूल पास करता है, बल्कि स्टूल पास करता है. अगर हम अमेरिकन ब्रेकफास्ट देखा जाए तो अमेरिकन ब्रेकफास्ट क्या होता है, सिंपल सेरेलैक जूस फ्रूट्स बेकरी आइटम्स तो जो आता है कि बेसिक थिंग विच इज नॉट कुक, जो कुक नहीं किया होता है वो फूड अमेरिकन लोग ज्यादा खाते हैं. और इंडिया में जो लोग खाते हैं जो फूड खाते हैं कुक करके खाते हैं, तो इसी कारण वो डाइजेशन अच्छा होता है, इमोशन इजीली अच्छे पास होता है. तो वो लोग जो ट्रीटमेंट करते हैं तो दे से दैट यू टेक अ फाइबर, और फाइबर खाओ ज्यादा, पानी ज्यादा पियो. दिस इज नॉट द थियरी ऑफ प्रॉपर फॉर्मेशन ऑफ द स्टूल. क्योंकि वो सिस्टम से क्या होता है, आप सलाद ज्यादा खाओगे, सलाद ज्यादा खाने से सलाद में क्या है, पानी है और दूसरा या बाकी मटेरियल है, तो उसमें कोई स्निग्ध तो है ही नहीं, जिसके कारण वो वात ही बढ़ाता है. पानी ज्यादा पीने से अग्निमंद्य नष्ट होता है, अग्निमंद्य होता है जिससे भूख नहीं लगती. तो ये दिस इज नथिंग बट दिस इज क्रिएटिंग. तो हम जो इंडियन खाना खाते हैं दैट इज द बेस्ट फॉर विश्व नायडु. नो बहुत सारे लोग बोलते हैं कि फिशर है. मैं एक दो कॉन्फ्रेंस में गया था, मुझे बताया कि नहीं वात जस्ट फिशर नहीं है. मैं बोला सुश्रुत ने परिकृति का लिखा ही नहीं है. अगर सुश्रुत तो शरीर श्रेष्ठा सुश्रुता हम कहते हैं, सुश्रुत ने इतना परफेक्ट लिखा है, सुश्रुत ने परिकृति का लिखा नहीं. परिकृति का और अर्थ का डेफिनेशन में फर्क है. परिकर्त कर्तनोत वेदना, परिकर्तनोत परिगोल कर्तनोत कापल्यासारखे वेदना है, इट्स अ परिकृति, इट्स अ प्रतीक परिकृति का. और ये परिकृति का वर्णन जो ये मैंने यहाँ लिखा हुआ स्लाइड में, यह स्लाइड काश्यप संहिता में है, गर्भिणी उपद्रव में, गर्भिणी उपद्रव में होता है, ये परिकृति का है. और अर्श में जो डेफिनेशन है अर्श की, शूलवत श्रुणाति इति अर्शः. तो देखो आप प्रैक्टिस में काफी पेशेंट आते हैं, तो पेशेंट आते हैं आपके पास, आप पूछते हैं उनको कंप्लेंट्स क्या है, आप तकलीफ क्या है, तो आप प्रॉपरली उनसे हिस्ट्री लोगे. आप सिर्फ बोलेंगे बर्निंग है, ब्लीडिंग है, प्रोलैप्स है, कॉन्स्टिपेशन है, बस खत्म, एनोरेक्टल खत्म. ये चार लक्षणों से नहीं होता है. तो मेन फिशर का पेशेंट या व्हाट एवर डायग्नोस करना रहता है, तो मैंने मेरा एक डेफिनेशन तैयार किया है. तो पेशेंट को मैं पूछता हूँ कि अगर गैस पास होता है उस वक्त आपको दर्द होता है क्या. अगर पेशेंट बोलता है हाँ होता है, तो समझ लेने का एनल स्ट्रक्चर जो पोस्ट ऑपरेटिव फिशर के कारण जो एनल स्ट्रक्चर हो गया है, जो साइज छोटा हो गया है, ये मोर देन 70-80%. सो इट नीड्स एनल डायलिटेशन से व्हाटएवर ट्रीटमेंट. तो एक लक्षणों से अपने को पता चलता है. बहुत सारे पेशेंट अपने को प्रैक्टिस में मिलते हैं वो तो डॉक्टर जलन नहीं होती है, संडास के बाद जलन नहीं होती है, लेकिन सुई जैसा चुभता है, सुई जैसा चुभता है, ये टिपिकल उनका कहना होता है. हम तो प्यार भी करते हैं, प्यार करने बाद एनल कैनल अपने को फ्री लगता है, लेकिन पेशेंट कंप्लेंट देख कि सुई जैसे चुभता है. वही सुश्रुत ने अर्श के बारे में बताया है, श्रुणाती चुभने जैसे वेदना, इसी को कहता है. तो परिकृति का इज डिफरेंट एंड दि वातजर्श परिकृति का यह है. और ये जो यहाँ लिखा है काश्यप संहिता में गर्भिणी उपद्रव में लिखा है परिकृति का. और दूसरा जो परिकृति का जो वर्णन है वोमन विरेचन व्यापक चिकित्सा अध्याय में लिखा है कि विरेचन का उपद्रव, विरेचन का व्यापक करके जो होता है उसको बोलते हैं परिकृति का. तो सुश्रुत ने वामन बीमारी करके नहीं लिखा है, एक विरेचन का उपद्रव करके व्यापक करके लिखा है.
तो उसमें कोई डिफरेंट ट्रीटमेंट नहीं है. तो वातावरण इज नथिंग बट फिशर नैनो, ये मेरा कहना है. देखो इसमें भी जो लिखा है ट्रीटमेंट में, तो इसमें भी उन्होंने देखो तत्र सर्पी पिच्छू क्षीर पिछा बस्ती शिष्यते विरेचन औषधाचा आयोग जो उत्पन्न झाल्या परिकर्ते में, ऐसा लिखा है विरेचन औषधाचा अयोग्य वापर झाल्यामुळे परिकर्तिके मध्ये हे उपचार करायचे आहेत. प्रतिका इज डिफरंट, फिशर इज डिफरंट. नाउ अगर हम फिशर का ट्रीटमेंट करते हैं, जो उन्होंने चिकित्सा लिखा है क्या स्नेहन स्वेदन वमन विरूपण आस्थापन बस्ती करना है, ये करने के बावजूद भी पेशेंट ठीक नहीं होता है और या होता है और काफी देर निकलता है, तो ये स्ट्रिक्चर ऑफ एनस कंडीशन आ जाती है जिसको मॉडर्न में आयुर्वेद में कहते हैं सनिरुद्ध गुदक. सनिरुद्ध गुदक इनमें यह लिखा है कि मल के उपस्थित वेग को रोकने से गुदरा गुदा में आश्रित वायु कुपित होकर मार्ग को रोककर महान स्रोत्र को सूक्ष्मद्वार बना देती है. महान स्रोत्र को सूक्ष्मद्वार बना देती है. इस सूक्ष्म होने के कारण मल कठिनाई से बाहर आता है, इसी को सनिरुद्ध गुद कहते हैं. दैट इज द स्ट्रक्चर ऑफ एनस. दैट इज वी कैन कॉल इट क्रॉनिक फिशर इन एनस. क्रॉनिक जिसमें मॉडर्न साइंस इससे कहते हैं कि स्पाजम बढ़ गया है, इंटरनल स्पिंटर का स्पाजम आया है. तो उसमें स्पाजम आता है तो मॉडर्न में कोई ट्रीटमेंट है ही नहीं, तो दिस शोज दैट द स्पिंटरेक्टोमी, ये जो एनस की जगह है टाइट हो गया है, तो इसको लूज कैसा करेंगे कि थोड़ा स्प्रिंटर का पार्ट कट कर दो, जिससे ये एनस ऐसा है तो इट बिकम लाइक दैट. तो दिस इज द हमेशा का हो जाता है, परमानेंट एनस इज नॉट क्लोज प्रॉपरली. सो एज पर माय ओपिनियन अगर आयुर्वेद में इतना अच्छा लिखा है मिनिमम इन्वेजिव प्रोसीजर एंड स्प्रिंटर सेविंग प्रोसीजर, तो क्यों नहीं करना है. नाउ अगर हम इसके आपका इसके बाद ट्रीटमेंट देखते हैं, यहाँ निरुद्ध प्रकाश और सनिरुद्ध गद. निरुद्ध प्रकाश मीन्स स्ट्रक्चर ऑफ यूरेथ्रा एंड दिस वन सनिरुद्ध गुद मीन्स स्ट्रक्चर ऑफ एनेस्थीसिया, आप स्पाज़म भी कह सकते हैं. इसमें उन्होंने सही ट्रीटमेंट लिखा है, दोनों ओर मुख वाली लोहे की नाड़ी जैसे पाइप जैसा लकड़ी अथवा लाख से बनाई गई है, से घी से स्निग्ध करके, यू सी दैट, घी से स्निग्ध करके अंदर प्रविष्ट करे. परिषेक में शिशुमार में स्वर की वसा और मज्जा बरते. परिषेक में, परिषेक मीन्स क्या, जैसा लोहार कोई लोहा काटता है, काटते समय वो जिससे काटता है उसके ऊपर पानी छोड़ता रहता है, जिसे कॉल परिषेक. इसी के लिए आप स्वर की वसा या मज्जा बरते. स्वर मीन्स यू कैन कॉल इट डुकर, तो उसकी वसा फैट या मज्जा बरते. अथवा वातनाशक द्रव्य में कुल्लू का तेल बचे, कुल्लू का तेल मिलता है, वो तेल डाले और तीन तीन दिन के बाद उपरांत मोटी मोटी नाड़ी प्रविष्ट करता जाए. जो नाड़ी है पुराने जमाने में तो एनेस्थीसिया नहीं था, इसी का है कि स्मॉल डायलेटर ले लो, उसको 3 दिन तक अंदर डालो, फिर 3 दिन के बाद उससे थोड़ा बड़ा डालो, इसे डायलेट करते डायलेट करते जाओ. इसी प्रकार स्रोत्र बड़ा करे और रोगी को स्निग्ध अन्न खाने दो. और मेन थिंग आप देखोगे कि मॉडर्न में क्या है, एक क्रिमाफिन दे दो, एक लैक्सिटिव दे दो, एक क्रीम दे दो, एक पेन किलर दे दो. लेकिन हम आयुर्वेद के बारे में सोचते हैं कि ये अपान के क्षेत्र में बीमारी है, इसमें हम कोई लैक्सिटिव देना हो या कोई मेडिसिन देना है, इट शुड बी स्निग्ध. और होल मटेरिया मेडिका, इंडियन साइंस का जो होल मटेरिया मेडिका है आयुर्वेद में, जो उसमें एरंडी तेल गंधर्व तेल एक ही ऐसा ड्रग है कि जो स्निग्ध विरेचक है. बाकी जितने भी ड्रग है, जैसे आप क्रिमापिन लो, फेनाथेलिन लो, मिल्क ऑफ मैग्नीशिया ले लो, कोई चूर्ण ले लो, इट विल क्रिएट ड्राइनेस इन द इंटेस्टाइन.
जिससे धीरे धीरे ड्राइनेस बढ़ता है और हम उसमें फिर पेन बोलते हैं बाद में खुल आता है, तो बेसिकली जितना होल इंटेस्टाइन ड्राई होगा उतना वो छोटा होगा ड्राइनेस के कारण। तो मोस्ट ऑफ द बोलते कि ज्यादा दिन लैक्सिटिव लेने के कारण इंटेस्टाइनल फ्लोरा वॉश आउट होता है। इंटेस्टाइनल फ्लोरा वॉश आउट होता मतलब क्या है, इंटेस्टाइनल फ्लोरा के अंदर की जो म्यूकोजा है वहां की लेयर निकल जाती है, इतना लेयर निकलती है जितने की ब्लड कैपिलरीज दिखने लगते हैं और उससे करना कि ब्लड कैपिलरीज भी फट जाते तो ब्लीडिंग होता है। दैट पेशेंट लेने के कारण दैट पेशेंट कन्वर्टेड इनटू अल्सरेटिव कोलाइटिस और हम एरिडस नहीं देते हैं, उससे ऊपर जो व्रण होते हैं उसके ऊपर उसका आवरण हो जाता है। तो देखो मल बाहर निकलने की जो प्रक्रिया है उसमें मल है इंटेस्टाइन से बाहर निकलना है, तो अगर वहां स्निग्ध रह गया थोड़ा स्निग्ध रहेगा तो इजिली निकलेगा, तो तेल होने के कारण वात के कारण तेल करके एरंड का तेल काम करता है, विरेचन करके काम करता है और स्नेहन करने का काम करते हैं। ये तीनों सिस्टम सिर्फ एरंड तेल होता है। और मेन थिंग देखो आयुर्वेद लोगों का ये बेसिक नसीब अच्छा है कि इतना परफेक्ट लिखा है, और आप मॉडर्न के साइंस की देखो उनके पास जितना भी ड्रग है उनके पास ड्यूरिंग ऑपरेशन यू यूज द बिटाडीन सावलॉन व्हाट एवर इट मे बी ड्रग्स दे आर ऑल वाटर बेस्ड एंड आयुर्वेद में बस्ती लिखा है। इससे क्या होता है, अगर आप बस्ती दे दोगे पेशेंट से तो कोई उनके ऊपर आप ऑयल लगाओगे तो उससे कोई बैक्टीरिया वाटर पास ही नहीं करेगा, तो अल्टीमेटली उनके ऊपर वात के कारण उन जल्दी श्रिंक हो जाएगी, इन्फेक्शन नहीं होगा। जैसे मैं इतने सालों से बस्ती दे रहा हूँ मुझे कोई पेशेंट के पोस्ट ऑपरेटिव इन्फेक्शन वहां दिखाई नहीं है। और हमारे डॉक्टर लोगों को इंडिया के ज्यादातर मोस्ट ऑफ द प्रॉफिटेबल के हिसाब से इतना डरा दिया है कि ये करोगे तो इन्फेक्शन होगा, एस्पिरिन देगो तो एलर्जी होगी, ये करोगे तो इतना सब डरा दिया है कि डॉक्टर लोगों के काम करने की इच्छा ही बंद कर दिया। अरे भाई सब अंदर से डरे होते हैं कि ये इंजेक्शन देने से रिएक्शन आएगा, ये इससे हो जाएगा, ऐसा कुछ नहीं होता। आयुर्वेद से स्टडी करो वो हिसाब से करोगे तो इन्फेक्शन के बारे में कोई सोचने की जरूरत ही नहीं है, क्योंकि बस्ती इज द गुड सर। तो मेन थिंग सुश्रुत ने भी कहा है अगर बीमारी वात के कारण हुई है, अपन वायु तो प्रकोप के कारण हुई है, तो उसके ऊपर जो भी ट्रक करना है चिकित्सा मतलब क्या होता है, विरुद्ध गुण एवं चिकित्सा। जैसे हम रूटीन देखो ना, आप सुबह नहाते हो तो नहाने में क्या होता है, अगर हम घर से बेडरूम से उठे तुरंत नहाने गए तो बॉडी ठंडी रहती है, गर्म पानी करते हैं, शीत गुण के विरुद्ध उष्ण गुण करते हैं, तो ये तो यही आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट है ना। आयुर्वेद का ट्रीटमेंट क्या कहना का वही है, जैसे हम सुबह उठते एक्सरसाइज करते बॉडी गर्म होती है तो उस वक्त ठंडे पानी से नहाते हैं तो जिससे कंफर्ट रहते हैं, इसी के लिए विरुद्ध गुण चिकित्सा मतलब आयुर्वेदिक चिकित्सा। तो इसीलिए वात का बीमारी होने के कारण यहाँ जो भी सोच होगी वो आपको स्निग्ध के कारण आई, ऑयल से आनी चाहिए। इज क्लियर? ये जो हम ट्रीटमेंट करते हैं, जैसे मैंने ये मेडिकेटेड ऑयल ट्रीटमेंट दे, पेशेंट को बिफोर द ट्रीटमेंट हम घृत बस्ती देते हैं, उसी के बाद ये जो ट्रीटमेंट सुबुद ने लिखा हुआ है डायलेटर डीप इन एलोवेरा क्लेरिफाइड बटर्स, जैसे मैंने कुमारी घृत बनाया है, एक कुमारी घृत जो है उसमें डायलेटर डीप करते हैं और उसे डायलेट करते हैं। This is a small dilator. We dilate it. This is the medium dilator. We dilate it. This is large dilator. That is the 4 cm in diameter. उससे हम anal dilate करते हैं. और this is the post dilator position of the patients. We dilate करने से. अगर हम कोई लकड़ी हो, समझो लकड़ी लो, उसको आप bend करोगे तो टूट जाएगी. अगर उसमें हम 4 दिन घी के अंदर रखोगे और तोड़ने की कोशिश करेंगे तो बेंड हो जाएगा। हमको यही ट्रीटमेंट करना है, ना हमको स्पिंटर मसल है, ना हमको स्पिंटर मसल को ज्यादा खींच के उस फैसिलिटी कम करना है, हमें तो करना है तो
ठीक ही एनस जो है प्रॉपर डायलेट हो, प्रॉपर डायलेट हो, जिसके कारण पेशेंट का स्पाज्म कम हो जाए और मोशन इजीली पास हो जाए बिना पेन। दिस इज द नटिंग बग स्प्रिंटर सेविंग मिनिमम इन्वेजिव ट्रीटमेंट। जे दिस इज, उसके बाद प्रोसीजर होने के बाद वापस उसको गुरुत्वस्थी देना है, गुरुत्वस्थी देना है। अगर तो इसमें आप देखोगे जैसा ये प्रोसीजर में मैंने दिखाया है, कहीं स्वेलिंग नहीं है। जैसा आप लॉट प्रोसीजर करते हो तो लॉट प्रोसीजर में क्या करते हैं, इंडेक्स फिंगर और मिडल फिंगर अंदर डाल के अपोजिट डायरेक्शन में ताकत तकत खींचते हैं, वहां ऑयल तो कुछ होता है नहीं, मसल टियर होता है, मसल टियर होने का स्वेलिंग होता है, ब्लड क्लॉट होता है, उससे पेन होता है। और दिस इज द ओनली ट्रीटमेंट पेशेंट इज टोटली फील पेनलेस ट्रीटमेंट, पेशेंट फील पेनलेस ट्रीटमेंट। मैं आज 34 इयर्स स्टार्ट हुआ है मेरा प्रैक्टिस का, जब से मैं प्रैक्टिस स्टार्ट किया 1996 में सीखने के बाद, तो पेशेंट को इतना पेन होता था, क्षार सूत्र को उस वक्त करता था, इतना पेन होता था आयुर्वेद के हिसाब से। तो मेरा ये 33 इयर्स का जो जर्नी है ये एक ही एम से होता है कि हर प्रोसीजर में पेशेंट का पेन कैसे कम करे, हर प्रोसीजर में पेशेंट का पेन कैसे कम करे। दैट इज ये जर्नी के कारण मैं स्टडी कर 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 यहाँ तक आया हूँ। जैसे हम बोलते क्षार सूत्र करते हैं, क्षार सूत्र इज सेफ इफेक्टिव नो रिकरेंस नो इन्फेक्शन, सब बात बड़े बड़े बातें करते हैं, लेकिन सही में आपको भी पता है क्षार सूत्र करने के बाद पेशेंट को ज्यादा पेन होता है, कोई देखता नहीं, एवरी वन एक्सेप्टेड क्षार सूत्र एज ए पेन, बट नो वन कैन थिंक हाउ टू रिड्यूस द पेन, रिड्यूस द पेन। मेरा जर्नी जो इतना साल हुआ है, तो पेशेंट का पेन कम से कम कैसे कम करे, इसी के करके ये स्टडी करते करते यहाँ तक पहुंचा। शुरू में मैंने जितना काम किया तो काफी तकलीफ होता था पेशेंट को, इतना तकलीफ होता था कि मुझे मारना बाकी रखा था। तो जैसे मैंने सुश्रुत खोला, पढ़ना शुरू किया, एक एक करते करते अब मेरे पेशेंट टोटली पेनलेस है। तो ये थिंग है कि सोच जरूरी है, जैसे उसके बाद बस्ती देना है, नेट ट्रीटमेंट इज कंप्लीट। जैसे देखो आप्तोपदेश, सुश्रुत में ग्रंथ में आप्तोपदेश लिखा है कि उन्होंने काफी काम किया है, काफी काम करने उन्होंने लिखा है कि ये बीमारी पर ये श्रेष्ठ है, इसके सिवा दूसरा कुछ नहीं है। तो हमें क्यों दिमाग लगाना है, उन्होंने जो लिखा है करके देखो, उसको पता चलेगा कितना अच्छा है। तो उसमें लिखा है देखो, आप सुश्रुत में अर्ष निदान अध्याय पढ़ो, उसमें अर्ष अध्याय मूल, उसमें क्या है औषधि भेषज शस्त्र, चार टाइप उन्होंने डिफरेंट टाइप्स का पाइंस बताया कैसे कैसे ट्रीटमेंट करना है। लेकिन पूरा ग्रंथ का पूरा अध्याय पढ़ोगे तो सबसे ज्यादा डिस्क्रिप्शन उन्होंने क्षारकर्म का लिखा है, चिकित्सा अध्याय में सबसे ज्यादा फुल पेज वर्णन क्षारकर्म का है। शस्त्र का तो एक ही लाइन है, करके तो मेन थिंग यहाँ उन्होंने लिखा है कि सब अर्शों में अगर आप काय चिकित्सा के सोचोगे, तो मेन ट्रीटमेंट सुश्रुत ने लिखा है। अगर काय चिकित्सा के हिसाब से देखोगे आप, सर्जिकल नहीं कहा जाएंगे, तो सब अर्शों में बिलावा एनाकार्डियम और कुटस, जैसे शुष्क अर्श हो तो बिलावा यूज करो, और श्रावी अर्श हो जहाँ ब्लीडिंग पाइल्स वगैरह जैसा हो जिसमें श्राव हो तो इसमें कुटस यूज करो। ये तो काय चिकित्सा के हिसाब से बताया, लेकिन जो दृश्य गुदांग पूरे जो अंकुर जो बुद्ध के अंकुर जो अपने को दिखते हैं आंख से,
उसमें उन्होंने सिर्फ दो ही ट्रीटमेंट बताया, एक क्षार और अग्निकर्म। उसी प्रकार दृश्य बुद्धों क्षार और अग्नि से नष्ट हो जाते। तो एवरी डॉक्टर हैज फोकस ऑन ओनली दो दिस दो ट्रीटमेंट, ये दो ट्रीटमेंट के ऊपर अपने को फोकस करना है। इन्होंने लिखा है ग्रंथ ने इतने सालों से, आप जब करको देखोगे तो आपको पता चलेगा हाउ इज टू फूल। नाउ देखे अग्निकर्म ट्रीटमेंट, वात दर्श है बाहर से, इसमें हम क्या करेंगे, हेलो इधर से आवाज नहीं आता मुझे। गिरीश तेरा भी ऑडियो म्यूट है। There are some issues with the net connection. He is again rejoining. I think just please wait. Be patient. Hello? Continue. Hello. Yes, sir. Yes, sir. Clearly. Hello. Yes, sir. Clearly. Sir, no issue. Take your own time, sir. तो दृश्य बुद्धांकुर होते हैं। दुष्य गुदंकुर ने सुश्रुत ने इस क्लियर कट लिखा है कि जो अर्श दिखते हैं, अंकुर दिखते हैं, उसमें क्षार और अग्नि से नष्ट हो जाते हैं, ये उनका आप्तोपदेश। तो हमें यही काम करना है, ये करके देखना है कि फायदेशील है। नाउ दिस इज द अग्निकर्म ऑफ वात दर्श, दिस इज सेंट्रल पाइल्स। इन अग्निकर्म चैप्टर आप पढ़ोगे मैंने स्वर्ण का यूज करके देखा है, इट इज वेरी बेनिफिशियल एंड प्रॉफिटेबल। आवाज तो कुछ ना, हाँ ये तो है सर, कट हो तो है पर ये तो है कहीं लग। हेलो यस सर कंटिन्यू।
तो गोल्ड गोल्ड ब्लड जो होता है, हमने एक सिंपल गोल्ड लिया है प्योर 24 कैरेट्स, उसमें पॉइंट कुछ एक मामूली तांबा मिक्स किया है जिसे स्ट्रेंथ कर, अगर एक गोल्ड का ब्लड हम उसको बैक कर सकते हम, जैसे गोल्ड ब्लड लिया है 24 कैरेट्स, उसमें थोड़ा तांबा मिक्स है जिसे करना स्ट्रेंथ आ जाए उसको, और उसको ये ब्लेड को कहीं धार नहीं है, इट इज नो शार्प, देर इज नो धार, तो एजेस नहीं है उसको, तो इसको हम सिर्फ हिट करेंगे बर्नर से, और बर्नर से हिट करके वो जो सिर्फ बाई आर्श है इसमें लगाना है जिसे अग्नि कर्म करना है, ये करने के बाद देखो जाएगा तो दिस टाइप ऑफ देर इज नॉट अ सिंगल ड्रॉप ब्लडिंग, देर इज नो स्वेलिंग, और ये प्रोसीजर निकलने के बाद यहाँ देखो दिस इज द स्कार, हियर इज नो चेयरिंग, कोई चेयरिंग भी नहीं है, ब्लैकिश भी नहीं है, और स्वेलिंग भी ज्यादा नहीं, ब्लडलेस है, दिस इज द प्रोसीजर ऑफ अग्निकर्म बाय वात दर्श बाय गोल्ड ब्लड, दैट इज आई हैव यूज इट। तो बेसिकली डॉक्टर कौन होता है, डॉक्टर कौन होता है कि जो गुरु के मुख उपदेश के शास्त्रों को ग्रहण करके, मतलब एक बार गुरु ने बता दिया कि ऐसा ऐसा करना है, वही शास्त्र को बार बार पढ़ना है, बार बार अभ्यास करना है, समझ लेना है। बहुत सारे लोग सुसुर पढ़ते हैं लेकिन उसको समझ नहीं पाते, बहुत समझ नहीं पाते कि जो पढ़ोगे वो अच्छी तरह से समझ लो, समझने के बाद करो, एक चीज बार बार करोगे तो उसके बाद जो नॉलेज आता है अपने को तो उसको अभ्यास करते हैं, ये अभ्यास डेली चीज करने की चाहिए। तो बहुत सारे डॉक्टर्स मैंने देखा है, सर हमको टेक्निक बता दो सिर्फ कैसा करना है, मैं बोलता टेक्निक की जरूरत नहीं है, टेक्निक करके तो चोर हो जाओगे, बेसिकली अभ्यास करो, उस जो काम करना है उसके पीछे का उसका साइंस क्या है वो समझ लोगे तो आपको कोई अड़चन नहीं आएगी। तो मेन ये जो सुश्रुत ने 5000 साल पहले लिखा है, तो 5000 साल पहले भी चोर थे, आज भी चोर रहेगी, तो इसमें कोई दुख की बात तो है नहीं। देखो जैसे मॉडर्न साइंस में हमेशा बोलते हैं डाइट देते समय, क्या डाइट देते हैं कि नहीं, काफी पानी ज्यादा पियो, सलाद ज्यादा खाओ, तो गर्म पानी में सेक करो, आयुर्वेद यहाँ उल्टा लिखता है, आयुर्वेद जो बोलता है मंदाग्नि, गुल्म, पांडु, उदर, अतिसार, मूलव्याध, संग्रहणी, सूच, ये विकार झाले असता ये भी जिनको बीमारी है उन्होंने पानी पीऊ नहीं, डोंट ड्रिंक वाटर इन दिस डिसीजेस, अगर पीना है तो थोड़ा ही पीना है, दिस इज द इंडिकेशंस गिवन इन आवर ग्रंथास। तो हम क्या सोचना है, ज्यादा पानी पियोगे तो डाइजेशन खराब हो जाएगा, डाइजेशन खराब हो जाएगा तो कॉन्स्टिपेशन होगा, साम अवस्था आ जाएगी, अच्छी तरह से पचन नहीं होगा, शरीर का पोषण नहीं होगा, तो यू हैव टू ड्रिंक वाटर प्रॉपरली, डोंट ड्रिंक, और बेसिकली पानी कब पीना है, कोई लोग बोलते सुबह उठ के 4 लीटर पानी पियो कोई बीमारी नहीं होगा, इससे पेशेंट ही बढ़ते बाकी कुछ नहीं होता है। मेन थिंग सुश्रुत ने लिखा है खाना कब खाना है, भूख लगने के बाद, पानी कब पीना है, प्यास लगने के बाद, ये दो ही तो सिंपल चीज है। अगर आपको जिंदगी में कभी बीमार नहीं होना है तो बेटर वे सुश्रुत में लिखा 3-4 अध्याय अच्छी तरह से पालन करो, आपको कोई बीमारी नहीं होगी, मेन ये थिंग है, तो आप समझ पाओगे तो अच्छी तरह से काम कर सकोगे। दूसरा उसको ये करना, दूसरा शेयरिंग स्क्रीन शेयरिंग आवाज का ही करना, दूसरा दूसरा और शायद स्क्रीन शेयरिंग है नहीं कुछ नहीं ठीक
Files. Now we come to the point Arsh, means files. What is it and how it treat? Yes, Sushruta Acharya. This is the statue of Sushruta in Melbourne. मुझे ये Sushruta Acharya के पुतला देखने के बाद काफी तकलीफ होती है क्योंकि जो कि हम जहां भी जाए Sushruta का पुतला होता है तो Sushruta का पुतला वहां आता है तो वहां मैंने लंबी मूछ होती है, लंबी दाढ़ी होती है, बड़े बाल होते हैं. ये Sushruta का पुतला ऐसा हर जगह देखने को मिलता है. अल्पनिक बेसिकली जो Sushruta Acharya ऑपरेशन करने के पहले हर 7 दिन में नख निकालो, बाल निकालो, ये Sushruta में लिखता है. तो Sushruta खुद कैसे केस बढ़ा सकता है? नागा जी आली है सर. आवाज है तो हेलो, ये तो आवाज आली है स्लाइड में. तो Sushruta Acharya मतलब Sushruta ऐसे हो ही नहीं सकता. वैसे दिस इज द काल्पनिक ऋषि है, किसी का दाढ़ी लगा दो, मूछ लगा दो, ओके, व्हाट एवर इट बी, ही हैज डन गुड वर्क फॉर अस. नाउ वी कम टू द पॉइंट कंपैरिजन ऑफ पाइल्स. अपने को पाइल्स अगर अच्छी तरह से समझ लेना है तो मॉडर्न भी सही ढंग से पता चाहिए. यार मेन थिंग डेफिनेशन, इट कम्स फ्रॉम डेफिनेशन. पाइल्स आयुर्वेद के हिसाब से क्या है? अरे तो प्राणिनि श्रोणाति इति अर्षः. जो अर्ष श्रोणाति हमेशा अरे जैसा पेन करता है, सूखने जैसा, इसमें अर्ष कहते हैं. उदगत भाग मॉडर्न कहता है कि वेरिकोसिटी ऑफ द इंटरनल एंड एक्सटर्नल वेनस प्लग्जेस. Varicosity of internal and external plexus. Now we come to the etiology. Modern kehta hai ki jo piles hota hai, chronic constipation, straining during motion, stricture of urethra, enlarged prostate, ye bimari karan upadrog, hemorrhoids may be symptomatic other than C rectum, hereditary congenital weakness of the vein, large artery supply to rectal plexus. और आयुर्वेद के तो मैंने आपको पता है, पहले ही बता दिया है कि क्यों होता है कि ये पाइल्स, इंटेक ऑफ फूड्स वगैरह के हिसाब से. तो दोनों का मॉडर्न ऑलवेज थिंकिंग लोकली, मॉडर्न ऑलवेज थिंकिंग लोकली जो पाइल मस जो होता है उसी के बारे में सोचता है. लेकिन आयुर्वेद जो सोचता है टोटल होल सोचता है बॉडी के हिसाब से, कौन कौन से कारण एनस के ऊपर दबाव डाल सकते या बीमारी पैदा करने के लिए कॉज होते हैं. तो ये आयुर्वेद के हिसाब से ओवर यूज ऑफ एनस. मॉडर्न के हिसाब से देखा जाए तो एक्सटर्नल पाइल्स, इंटरनल पाइल्स, इंटरनल एक्सटर्नल पाइल्स. वही आयुर्वेद कहता है सहज कंजनरल होता है, दैट इज कंजनरल वीकनेस ऑफ वेन समझ लो, या जलमोत्तर, इसके 5 टाइप्स होता है आयुर्वेद के से, वातस, पित्तस, कफस, रक्तस, संयुक्त. मतलब आयुर्वेद का जो क्लासिफिकेशन होता है दोष के अनुसार होता है. दोष क्या है, दोष कौन सा बड़ा है, वो हिसाब से आयुर्वेद ने क्लासिफिकेशन होता है. और मॉडर्न के स्ट्रक्चरल के हिसाब से होता है. यहाँ इंटरनल पाइल्स इनसाइड द एनल ऑर्फिस, एक्सटर्नल पाइल्स, इंटरनल पाइल्स 3-7-11 o'clock पोजिशन होता है, एक्सटर्नल पाइल्स आउटसाइड द एनल ऑर्फिस. वही आयुर्वेद कहते हैं वातदर्श कफदर्श होते हैं. ये जो एक्सटर्नल पाइल्स होते हैं नॉन सिक्रेटिंग होते हैं, इसको शुष्क अर्श कहते सकते आप, या पित्तदर्श या रक्तदर्श होते हैं, दैट इज इंटरनल पाइल्स, सिक्रेटिंग पाइल्स, श्रावी पाइल्स होते हैं. और यहाँ लिखा है कि Sushruta ने
पाइल्स में एक डायरेक्शन दिया है कि पाइल्स ऑपरेट करते समय पहला कौन सा पाइल्स ऑपरेट करना है. तो ले जैसे सर्जन बैठा है तो फर्स्ट दक्षिण साइड मतलब पेशेंट लिथोटॉमी कंडीशन में है, लिथोटॉमी कंडीशंस में और पोजीशन में, और सर्जन बैठा है तो सर्जन का दक्षिण साइड, सर्जन की दक्षिण साइड दैट इज 3 o'clock पाइल मास. देन वाम पुस्टर्स, दक्षिण के बाद वाम लेफ्ट साइड पुस्टर्स मतलब पार्ट पिट के तरफ का दैट इज 7 o'clock पाइल मास. एंड देन वाम के फ्रंट साइड दैट इज 11 o'clock. मीन्स हजारों साल पहले सुश्रुत ने 3, 7, 11 o'clock पाइल मास होते हैं और ये संस्कृत भाषा में लिखा है, दैट इज नथिंग बट. ट्रीटमेंट क्या होता है एज पर मॉडर्न डिग्री के हिसाब से, ट्रीटमेंट पाइल मास की साइज क्या है, डिग्री क्या है, वो हिसाब से ट्रीटमेंट होता है. जैसे फर्स्ट सेकंड डिग्री रहा तो रबर बैंड इंजेक्शन, इंफ्रारेड कोएगुलेशन, हेमोरेक्टोमी, इंफ्रारेड कोएगुलेशन, ये ट्रीटमेंट होता है. और थर्ड और फोर्थ डिग्री में होता है तो हेमोरेक्टोमी सर्जरी, स्टैपलर और लेजर्स, दीज आर द ट्रीटमेंट. बट आयुर्वेद में जो ट्रीटमेंट होता है, स्थान कौन सा है, पाइल मास की साइज क्या है, उसका स्पर्श कैसा है और कितने साल से उसके ऊपर ट्रीटमेंट होता है, कितने दिन से है. जैसा भेषज ट्रीटमेंट ओरल मेडिसिन ट्रीटमेंट करना है तो उसको अल्पदोषज बोलते हैं कि जस्ट तुरंत डेवलप हुआ पाइल्स में वो भेषज से चला जाता है. क्षार ट्रीटमेंट करना है, क्षार ट्रीटमेंट का किस में करना है, कॉस्टिक ट्रीटमेंट एप्लीकेशन ऑफ हर्बल क्ली. जो मृदु होते हैं, मृदु पाइल्स होते हैं उसमें, जैसे मृदु स्पर्श में मृदु होते फैले हुए उसमें क्षार ट्रीटमेंट करना होता है. अग्निकर्म ट्रीटमेंट करना है जो स्पर्श उसका कठिन है, खरखरित कठिन स्पर्श है, हार्डनेस है, उसी पाइल्स में अग्निकर्म करना होता है. और शस्त्र ट्रीटमेंट किसमें, शस्त्र ट्रीटमेंट तो शस्त्र ट्रीटमेंट करने का से जिसका तनु मूल होता है, जो पाइल मास से या जिसको पॉलिप समझो कि पाइल मास या पॉलिप होगा उसका मूल जो है एकदम तनु पतला होगा, उसमें शस्त्रकरण ट्रीटमेंट करना है. तो ये दिस इज द सामान्य चिकित्सा, बेसिक ट्रीटमेंट. उसमें विशेष ट्रीटमेंट भी बताया है. तो विशेष ट्रीटमेंट क्या करना है, वात कफ अर्श में एक्सटर्नल पाइल्स में तीक्ष्ण क्षार यूज करना है या अग्निकर्म करना है. नव आयोशन अग्निकर्म इन द एक्सटर्नल पाइल्स. नव पित्त रक्त दर्श दैट इज इंटरनल पाइल्स, इसमें मृदु क्षार लगाना है. जो हम क्षार बनाते हैं तीक्ष्ण क्षार वो पाइल्स में यूज नहीं करना है, पाइल्स में यूज करना है तो मृदु क्षार करना है. इसी को ये दिस इज द बेसिक स्पेसिफाई योर नोट इट कि क्षार यूज करना है तो मृदु क्षार करना है इंटरनल पाइल्स में. वैसे आयुर्वेद में परम ट्रीटमेंट जो मैंने बता था वही यही वापस लिखा है, वृक्ष कारणी क्षाराग्नि नाती वर्तन्ते गुरुः शब्द. नाउ प्री ऑपरेटिव ट्रीटमेंट, अगर पूर्व कर्म करना है तो क्या करना है, पेशेंट शुड गिव स्नेहपान इंटरनली, अंदर से स्नेहपान देना है ओरली, जिसमें खाने में दे सकते घी वगैरह सब ऑयल, और घी से स्नेहन करना है. एक्सटर्नली बाहर से ऑयल मसाज करना है, फिर उसको स्वेदन करना है, फिर घृत बस्ती देना है. ये प्रोसीजर करने के बाद नेक्स्ट डे या थर्ड डे यू कैन ट्रीट फॉर ट्रीटमेंट्स. नाउ दिस इज द मेडिकल ऑयल घृत बस्ती. आई विल शो सम ट्रीटमेंट्स व्हिच आर रिकॉर्डेड. घृत बस्ती देना है, ये चार कर्म ट्रीटमेंट अधिकार है. दिस इज द थर्ड डिग्री पाइल्स, थर्ड डिग्री पाइल्स इसमें क्षार लगाते हैं. जैसे ये क्षार लगा रहा है तो मृदु क्षार लगाए हैं. मृदु क्षार लगाने के बाद वेट फॉर सम टाइम, उसके बाद थोड़ा ब्लैकिश हो जाता है अच्छी तरह से, तो उसको पर देखना है. तो उसके फिर उसको क्षार लगाने के बाद, क्षार लगाने के बाद उसको पहले घी लगाना है, घी से स्नेहन करना है क्षार पाइल मास को भी, फिर पोंछ के क्षार लगाना है, फिर उसके बाद उसको अम्ल द्रव्य से धोना है, क्षार की पूरी न्यूट्रल करना है कि ज़्यादा जलाए नहीं करके. तो सेम प्रोसीजर, उसको अम्ल द्रव्य से लेमन जूस से धोना है, उसके बाद उसको वापस घी लगाना है जिससे पेन कम हो, और पेन रहा तो उसको एष्टी मधु घृत लगाना है. एष्टी मधु घृत से पेन कुछ नहीं रहता है. तो सेम प्रोसीजर कैरिड आउट इन 3 o'clock पाइल मास, 7 o'clock पाइल मास, 11 o'clock पाइल मास. और थ्रू प्रोक्टोस यू कैन सी ऑल पाइल मास इज प्रॉपरली कॉटराइज बाय प्रतिसामयिक क्षारा. नाउ ये तो प्रोसेस हो गई, उसके बाद घृत बस्ती देना है उसको. घृत बस्ती
देना है, उसके बाद पेशेंट को शिफ्ट करना है रूम में। अगर पेशेंट को पेन है तो एस्टीमेट ग्रोथ लगाना है, एस्टीमेट ग्रोथ का बस्ती देना है एनस में और लगाना है बाहर से, और सिल्स बाथ देना है। सिल्स बाथ में कौन दे, अगर आप इंटरनल पाइल्स ट्रीट करते हो तो उसको ठंडे पानी में बिठाना है और उसको ठंडे पानी से नहाना है, और आप एक्सटर्नल पाइल्स करते हो तो उसको हॉट वाटर सीट बाथ देना है और हॉट वाटर पानी से नहाना है, बाथ लेना है। दिस इज द ट्रीटमेंट। उसके बाद उसको रूम में शिफ्ट कर डाइट देना है। तो डाइट क्या दोगे, डाइट क्या दोगे, तो ऑल द पेशेंट वुड सफर फ्रॉम पाइल्स यूज वेट बार्ली सिस्टिक सैली सोया राइस, ये जो देना है उसको नींब के यूश में देना है या मिल्क के साथ देना है। तो कौन से दोष का बीमारी है वो हिसाब से उसको डाइट देना है। जैसे पित्त का हो, इंटरनल पाइल्स हो, उसमें ज्यादा ज्यादा घी खाने देना है, उसको हिंगस्टेक चूर्ण देना है, वो हिसाब से डाइट देना है। और शार्क ट्रीटमेंट इंटरनल पाइल्स, शार्क सूत्र ट्रीटमेंट, बहुत सारे लोग शार्क सूत्र एक बार डेवलप किया है, आज से 70 साल पहले डॉक्टर पी देशपांडे ने साहब ने काफी ट्रायल किया उधर शार्क सूत्र के बारे में, तब से शार्क सूत्र आज 70 साल हो गए शार्क सूत्र ही चल रहा है। तो हर एक आदमी को ऐसा लगता है कि शार्क सूत्र होल प्रोक्टोलॉजी इज नथिंग बट शार्क सूत्र, बट होल प्रोक्टोलॉजी इज नथिंग नॉट शार्क सूत्र। शार्क सूत्र इज ओनली 5% पार्ट ऑफ द प्रोक्टोलॉजी। शार्क सूत्र में आयुर्वेद में कई सुश्रुत ने शार्क सूत्र ट्रीटमेंट पाइल्स को बताया नहीं है, लेकिन चक्रदत्त ने शार्क सूत्र के बारे में लिखा है, स्नुहि हरिद्रे भावित पुनः पुनः बांध गाढ़ समाचार अर्ष भगंधरा, चक्रदत्त का श्लोक है। एक श्लोक के हिसाब से आप अर्ष को शार्क सूत्र बांध सकते हैं, लेकिन उन्होंने भी जो शार्क सूत्र बताया है, स्नुहि हरिद्रे भावित पुनः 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 स्नुहि क्षीर और हरिद्रा, इसका शार्क सूत्र बना के आप पाइल्स को बांध सकते हो तो शार्क सूत्र ट्रीटमेंट कर सकते हो। तो ये रेफरेंस चक्रदत्त का है। उसके बाद हम सुश्रुत चिकित्सा अध्याय पढ़ोगे तो कोई ऐसे पेशेंट होते हैं कि जिनमें आप कोई प्रोसीजर नहीं कर सकते, तो उन्होंने उसमें लेप ट्रीटमेंट बताया, लेप चिकित्सा। तो लेप चिकित्सा में पहला जो उन्होंने कल्प बताया है वही यही कल्प बताया है कि उन्होंने लिखा है, एप्लीकेशन ऑफ द मेडिसिनल पेस्ट दोज पाइल्स पेशेंट हु आर अनेबल टू अनेबल एंड अनफिट फॉर पाइल ट्रीटमेंट बाय क्षार अग्नि शस्त्र, फॉर देम एप्लीकेशन ऑफ सम मेडिसिनल पेस्ट एडवाइस। दैट पेस्ट का जो पहला पेस्ट ट्रीटमेंट बताया है, टर्मरिक पाउडर एंड लेटेक्स ऑफ इफोर्बिया नेरिफोलिया, स्नुई क्षीर और हरिद्रा, ये लेप सुश्रुत ने बताया है। यू कैन यूज दिस शार सूत्र टू एप्लीकेशन फॉर पाइल मास। नाउ आई विल शो यू द ट्रीटमेंट, सेम प्रोसीजर बिफोर द ट्रीटमेंट गुरुत्वस्थी, उसके बाद डायलिटेशन, उसके बाद 3 o'clock पाइल मास पकड़ना है और उसको बेस से धागा बांध देना है। तो इतने सारे मैंने काफी जगह देखा है, इतने साल में काफी लोगों से मेरी मुलाकात हो गई है, तो उसमें सब लोग शार्क सूत्र निडल पे लेते हैं, पाइल मास को पकड़ के निडल के शार्क पाइल मास के बेस से निडल लेके उसको नीचे से ऊपर से बांध देते हैं। तो वैसा करना काफी हार्मफुल होता है, क्योंकि वो निडल से ट्राई करने से यू आर एक्सपोज टू द ब्लड बॉर्न इन्फेक्शन, और दूसरी बात तो जब तक पाइल मास गलता नहीं है तब तक ब्लीडिंग का चांसेस ज्यादा होता है, पेशेंट को पेन ज्यादा होता है। वो करने के बजाय अगर आप सिर्फ बेस में धागा बांध दोगे तो दैट इज इट इज इनफ फॉर द ट्रीटमेंट। नो आई शोन दैट 3 o'clock पाइल मास बांध दिया, तो ये तीनों पाइल मास बांध देने के बाद ऐसा होता है, आई नेवर यूज नीडल। फर्स्ट शुरू शुरू में बंद करता था, उसके बाद मैंने बंद कर दिया कि इट केयर क्रिएट अ मोर प्रॉब्लम्स। तो फिर उसको शार्क सूत्र बांध के उसमें फिर तक्रवस्ती देना है थोड़ी देर के बाद, तो जिससे क्षार का एक्शन कम हो जाए, फिर उसको वृद्धवस्थी देना है। दिस इज द नथिंग बट शार्क सूत्र। जिनको शार्क सूत्र करने की इच्छा है उसी के लिए सिंपल है। तो ये अग्निकर्म ट्रीटमेंट, जैसे कफस बिग पाइल मास है, जो मैंने फिशर केस में बताया आपको गोल्ड ब्लेड से कर दिया, तो ये देखो एक गोल्ड ब्लेड से कर दिया है, तो जैसे क्लैंप लगा दिया है ग्लोट भी दिए, उसको वापस काटने से बाद ये प्रोसीजर ऐसा होता है, बिग बड़े बड़े पाइल्स चले जाते हैं, देर इज नो एनी स्टिच नथिंग टू, इट इज अ वेरी सेफ एंड नो ब्लीडिंग, ये आफ्टर प्रोसीजर होता है। और उसके बाद उसको ग्रोथ लगाना है,
Now I will show you movie. Now how I treat piles today. Today, how I treat the piles today. I will show this movie. This is the circular anal dilatation. Circular anal dilatation, and this anal dilator dipped in a gruta. Dipped in a gruta, then it is dilated. That is a 4 cm dilator. It dilates circularly. After that, we visualize by proctoscope. How is the pile mass and all these one? Here we can see there is internal piles at 11 o'clock pile mass and 7:03 also. First of all, nowadays I am taking a vital stitch above the pile mass from dented line 2 cm above the pile mass and from second stitch at 4 cm from the dented line. Two stitch will take to ligate the vessels. Ligate the vessel. Now this type of procedure is very useful. In this procedure, there is no chances of secondary bleeding. There is no chances of secondary bleeding. Nowadays, Dr. Chute, who has developed that rectopexy procedures, they're taking sutures around the whole anal canal above the pile mass. We are not taking it. We are taking only above the pile mass. Same procedure is carried out in 7 o'clock pile mass. If anybody have questions, we can ask question after this speech. जो आयुर्वेद में लिखा है हम एमएस लोग है और काफी आयुर्वेद के एमएस लोग होते हैं वो तो बीएमएस वाले को काफी नजर से खराब नजर से देखते हैं उसको क्या आएगा ये तो बीएमएस आदमी रहेगा तो ऐसा करना नहीं चाहिए क्योंकि आप बीएमएस आयुर्वेद के एमएस हो गए यहां तक ठीक है लेकिन पहले आपके माँ बाप बीएमएस ही है आप बीएमएस नहीं होते तो एमएस कैसे हो सकते थे तो बहुत सारे चलता है कि हम एमएस लोग हुए हमका ऑर्गेनाइजेशन बनाएंगे बीएमएस वाले को ये नहीं करने देना है एमएस वाले का अधिकार है ये तो गलत बात है ना पहले काम करो देखो हम एसोसिएशन बनाने के अपोज में है क्योंकि एक आदमी बैठता है सोचता है हमेशा तो इसका विचार होता है जब दो आदमी मिलते हैं तो संवाद होता है जब तीन आदमी मिलते हैं तो वाद होता है तो कोई भी एसोसिएशन खोले तो वाद ही वाद दिखता है मुझे प्रेसिडेंट बनना है मुझे सेक्रेटरी बनना है क्यों करना है भाई ये क्या अपने को अच्छी काम करना है तो डोंट डू इट और पहले आप पहले बीएमएस हो तो ये हमेशा दिमाग में निकल डालो बीएमएस वाले कुछ नहीं मैं यहां बैठा हूं बीएमएस वाला क्या कर सकता है ये दिखाने के लिए बैठा हूं आयुर्वेद क्या कर सकता है ये दिखाने के लिए बैठा हूं तो मैं इतने साल से एक एक सब्जेक्ट में इतना काम कर रहा हूँ इतना सब देख रहा हूँ जब सुसुर से करने लगा तो सब प्रॉब्लम खत्म हो गए और आज 70 साल रहे बहुत सारे लोग चार सूत्र से बाहर नहीं आ रहे क्या जो है उसी में खुश है उनको कुछ करना ही नहीं है तो खुश रहो भाई दिस इज द जो आप आयुर्वेद ऐसा चीज है खुद खाओ खुद जान जाओ ये दूसरों को बताने से नहीं होता है आप एक्सपीरियंस करो जो अच्छा लगे वो करो और देखो आज मैं यहाँ बैठा हूँ डॉक्टर निकम यहाँ मुझे सब डॉक्टर डॉक्टर निकम बड़े बड़े मुझे बड़ा किया सब पेशेंट लोगों ने बड़ा किया है किसी डॉक्टर ने नहीं बड़ा किया है क्या
तो यू हैव टू ऑलवेज रिस्पेक्ट टू द पेशेंट्स. और सब डॉक्टर लोग होते हमेशा एक दूसरे का रिस्पेक्ट करना सीखोगे तब जाके कई काम बनेगा. देखो ये मॉडर्न सर्जन होते हैं, मैंने काफी मॉडर्न सर्जन बताए, देखिए उनके लेक्चर में बताए, आपके पास फिशुला का पेशेंट आ गया ना, आपका दुश्मन रहेगा दूसरा सर्जन, उसके पास भेज दो. उनकी सोच ऐसी है, अपने ऐसे सोच करके थोड़ी चलेगा. तो मेन थिंग इज दैट वही डॉक्टर आयुर्वेद वाला हो, अपना हो, इज रिस्पेक्ट करना सोचो. रिस्पेक्ट देने से रिस्पेक्ट मिलेगा. बहुत सारे लोग बोलते हैं ये ऐसा है वैसा है, छोड़ दो बातें, काम क्या है, दैट सिंपल. आप कोई भी यूज करो पैथी, कोई भी पैथी यूज करो, पेशेंट को 100% सेटिस्फाई करो. और मैं ये काम करता हूँ, इसे नहीं होता है, इसके बाद जो मेडिसिन खुद बनाता हूँ, खुद देता हूँ, जिससे मेडिसिन की क्वालिटी अच्छी रही तो पेशेंट को रिजल्ट अच्छे आते हैं. और ये दुनिया में ऐसा कोई आदमी नहीं आपका पैसा लेके आपको बड़ा करने वाला. तो ये सोच लो सही ढंग से, काम करो, तो सब आपका ही है. दिस इज द इलेवन ऑक्यूपाइड वी कैच इट एंड जस्ट लाइक इट द थ्रेड. The 3 o'clock file bus, we just, this is so small, so we use the escleral. Escleral we inject it. It is so, so small, not too like it. At the base level, you inject xylocaine 2%, then we clamp it. And with the cold blood, we remove it. After the procedure, we apply Gurutva to the whole anal canal again. Then we verify it. Is there any bleeding or nothing? After that, we use Jeshtamadha Ghrut Basti. We insert Jeshtamadha Ghrut Basti. And procedure is finished. Main thing is that great care should be taken while treating the pile mass with the kshara and agni karma. Otherwise, improper is complications are created. Agar aap internal piles ko tikshna kshara laga doge, to complication create hone wala hai, bleeding, swelling, pain. To ye kam se kam inflammation, fending ka bhi procedure ho jata hai, complication. So take care. And after that, advice is must. Patient treated for the pile should avoid suppression of evacuatory process, stool urine, indulgence in sexual intercourse, sitting and traveling hard surface, sitting in aqua pollution, and those vitiated foods and life. And Susruta has described the way to enjoy the life without piles. Achha lagta hai, karke dekho aap. Now I have written a book, The Secrets of Successful Anal Canal Surgery. This is the first book of in India. In that book, all anorectal references, all anorectal chapters by Susruta, it is written at one book. It is totally Ayurveda based. And good thing is that this book is certified as a reference book by Maharashtra University of Health Science, Nasik. This is the letter. And this publication of the book of this book is done by Dr. Rajan Sankul, Arun Rajan Sankul and Vaidya Ramesh Nanad on 12 January 1929.
in this conference, our aim to invite Dr. Rajan Sankul is not to learn the lip treatment from him, but what we do Ayurvedic people in here, which this treatment is different from your treatment. Main aim is to show our treatment to them and not to learn the lip treatments. And this is his mail. He has given here, written, thanks. Thank you, Dr. Nikam. Thank you very much for your warm hospitality. And I can use some of your techniques, which I learned from you on my patients. Thank you. Keep it in touch. This is written in his mail to me. Most of the modern surgeon has very good knowledge, but they have no mentality to accept which is good. This person, he has a good mentality. He has accepted that this treatment is better than our treatment. I will use this treatment on patients. And this book, my book, is available in www.drnikampileshospital.com online. You can purchase it if those who want. And here, finally, Bhagavad Gita has that. कि ये जो श्लोक है कर्मण्येव अधिकारस्तु मा फलेषु कदाचन, इसका मीनिंग क्या है? इसका दो मीनिंग है, एक सामान्य मीनिंग है, एक विशेष मीनिंग है. सामान्य मीनिंग ये होता है कि कर्म करो, फल की अपेक्षा मत करो, ये सामान्य मीनिंग है. लेकिन ये नहीं है, विशेष मीनिंग के लिए है कि कर्म करो, कर्म करने से ज्ञान आएगा तो फल अपने आप आपके पीछे आने वाला है. अभी तो 90% डॉक्टर सोचते मेरे को कितना पैसे मिलेगा फिर मैं काम करूंगा, ये मत सोचो. जो काम है, जितना काम करोगे उतना ज्ञानी हो जाओगे, सोचोगे तो फल तो अपने आप आने वाला है. और जब पैसे को भागोगे तो पैसा आगे भागने वाला है, पैसा आपके पीछे भागना चाहिए. इसी कारण नॉलेज जरूरी है. तो बेटर वे, रीड इट सुश्रुता प्रॉपरली, समझो सुश्रुत को, जान लो और ट्रीटमेंट करो. मेरे जो गुरु है उन्होंने मुझे बुक लिखने के लिए प्रेरित किया, कि नानंद सर ने, कि आप इतने साल से गुद क्रिया शरीर में प्रैक्टिस कर रहे हो तो आप नहीं बुक लिखोगे तो कौन बुक लिखेगा? वो 15 साल मेरे पीछे लगे थे. कितना पेशेंस है देखो, 15 साल मेरे पीछे लगे तो बुक लिखो. बुक लिखा, फिर उनको दिया, उन्होंने वेरीफाई किया, जहाँ कुछ गलतियाँ हो समझा दिया, फिर बाद में ये बुक तैयार हो गया. ये अभी आपके सामने रख दिया. तो गीता कहती है कि कर्म करो, इतना काम करो कि आपको उसके ऊपर सोचना है और काम करने से ज्ञान आ जाएगा. इसी का देखो, अभी जैसे इंटरनेट आप खोलोगे, इंटरनेट पर रहते काफी है. इंटरनेट क्या है? इंफॉर्मेशन है. इंटरनेट में देखो आप, खमन ढोकला कैसा बनाना, करके देखो बनता है कि नहीं बनता है. करने के बाद पता चलता है कि ढोकला नहीं बनता है, कि ये अभ्यास हो गया है, ये नॉलेज हो गया है, वो इंफॉर्मेशन है. तो काम करने से ही नॉलेज आ जाएगा. तो डू इट प्रॉपरली. विश यू ऑल द बेस्ट. थैंक यू डॉक्टर निकम सर. सर मराठी बोलायचं तर गदगद झालो सर आम्ही सगळे. ठीक आहे. Lot of response or lot of wishes we are continuous getting on the chat box regarding the lecture, and all are giving so much thanks to Dr. Nikam sir. We have Dr. Mukul Patel sir as our panelist. Before a question hour session, I request Dr. Mukul Patel sir. Hello. Dr. Mukul sir is there? Hello. Yes, yeah. Sir. Audible? Sir, echo ho raha hai sir. Audible, echo ho raha hai sir. Kya chal gaya? Echo ho raha hai sir. Hello.
हेलो हाँ सर आ रही है आवाज बराबर हाँ सर आ रही है लेकिन वो याराना याराना पिक्चर के अमिताभ के जैसे आ रहे हैं सर बड़े हॉल के अंदर ऐसा करता हूँ मैं मोबाइल से एक बार कनेक्ट करता हूँ हाँ ठीक है सर हाँ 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 Till that time, we have Dr. Mohite sir is with us. He wants to share some words from NEMA. Dr. Mohite sir. Hello. Hello, Mohite sir. Yeah, yeah. Yeah, hello. Few words from Dr. From NEMA sir. Mohite sir, you are audible. They are doing this nicely practice in all over Maharashtra and abroad, out of Maharashtra. We really thank sir. Today joined with this NEMA session. Thank you. Thank you, Dr. Mohite sir. Dr. Alok Gupta sir, till the Mukul sir comes, we can continue with the question hour session. Okay. Please sir. Hello. First question is injection Ascarol in which amount mix with distilled water and inject in each pile mask? Injection Ascarol is not injected in every pile mask. Injection Ascarol is injected one cc Ascarol, one cc distilled water. Mix it and it injected only at 3 o'clock pile mask. And 11 and 7 o'clock we injected distilled water to inflame the pile mask. Okay, sir. Thank you. Okay. Agar aap पाइल मास में डिस्टिल वाटर के उसको बड़ा कर दोगे फिर लैगेट कर दो तो ग्रिप अच्छी रहेगी निकलती नहीं है और पाइल मास छोटा रहेगा तो लैगेट करने में काफी प्रॉब्लम आता है. ओके यस सर. सेकंड क्वेश्चन इज सर इन पाइल हाउ मच सेंटीमीटर अबव फ्रॉम डेंटेड लाइन यू डू वाइकल स्टिच. First of all, same theory as a rectopexy. There is a first stitch at 3 o'clock pile mass, 2 centimeter from the dented line, and second stitch is 4 centimeter from the dented line. Second stitch is 2 centimeter from first suture line. Okay, sir. Okay. Is Kashisadi tail is effective on external piles? No, it is not effective. It is not effective. आप खुद बनाओगे तो इफेक्टिव होगा दूसरों ने बनाएगा तो इफेक्ट नहीं होगा. Okay, sir. This question was from from Dr. Manisha. Doctor, hello, Dr. Arvind Tiwari is asking, गुरुत्वाकर्षण में गुरुत्व मात्रा कितनी रखते हैं? कितना देना यार बुद्ध में डालना है ना 20 ml डालो या 30 ml डालो फर्क क्या गिरेगा. पेट में जा रहा है. टाइप ऑफ एनेस्थेसिया यूज्ड इन योर प्रोसीजर बाय अरविंद तिवारी. तो राइट नो आई कैन यूज एनेस्थेसिया स्पाइनल एनेस्थेसिया. Any other question? Sir, a few are asking brief internal medicine for a general practitioner on general practitioner level, how they can treat fissure and internal piles with the medicine. देखो जो दृश्य गुदांकुर हो गए तो उसको तो क्षार कर्म याग्नि कर्म करना है और कॉन्जर्विटी देना है तो यू कैन यूज
कैस्टर ऑयल दूध के साथ रात को सोते समय 15 ml, उसके बाद हिंगस्टक चूर्ण दे दो, उसकी जीप बगो साम अवस्था रहेगी तो हिंगस्टक दे दो और एरंड स्नेह दे दो और शुष्क अर्श बाहर रहे तो अर्शकुठार दे दो या कांकाइन दे दो और घृतवस्थी दे दो। ये ट्रीटमेंट से काफी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है। बस सीट बात देना। ये फिशर विद इन्फेक्शन डू कैन वी गिव बस्ती टू दैट पेशेंट? फिशर में इन्फेक्शन होगा तो ज्यादा कहाँ जाएगा? हर्षो भगंदर जो लिखा है 6 o'clock पे ही आएगा, तो यू कैन यूज बस्ती, नो प्रॉब्लम। आप मुझे थेरी बताओ बस्ती का। एक ग्लास में समझो पानी लिया, उसके अंदर ऑयल आएगा तो ऑयल ऊपर रहेगा, तो ये जो इन्फेक्शन जो जर्म्स वगैरह होते दे कांट पास द बैरियर ऑफ दैट ऑयल, सो देर इज नो इन्फेक्शन। आप बीटाडीन यूज करोगे, आप गारंटी दे सकते हो कि बीटाडीन लगाने के बाद इन्फेक्शन नहीं होगा? कोई डॉक्टर है इंडिया में गारंटी देगा कि बीटाडीन लगाने से इन्फेक्शन नहीं होगा? एक भी डॉक्टर नहीं रहेगा क्या? मैं तो बोलता ऑयल लगाने से गारंटी नहीं होता, मैं 100% लिख के देता हूँ। और मेरे भी जितने मेरी वेबसाइट पे देखो, जितना भी पेशेंट्स है मैंने दिखा है, जो भी बीमारी है आई हैव गिवन गारंटी 100%, नॉट ए 90%। ये जो ताकत आती है ये स्टडी करने के बाद ही आती है। Sir, after the procedure, means after 2 years or 1 year, do basti is required to that patient in future also to maintain the elasticity or to reduce the water? Not required. अगर उन्होंने diet में घी खा लिया हमेशा और oily खाना खाया तो no need। स्निग्ध आहार होने के बाद जरूरत नहीं basti की। And what पुनर्भव चिकित्सा do you advise to patient चिकित्सा or daily routine to that patient? There is no पुनर्भव चिकित्सा, अपुनर्भव चिकित्सा। There is only उसको डाइट फॉलो करना है, उसको समझाना है, भूख लग तब खाना खाओ, प्यास लग तब पानी पियो, खाने को कुछ भी खा सकते हो, घी का इस्तेमाल रोज रात को सोते समय दूध में एक चम्मच घी ले लो, इतना फॉलो किया तो देर इज नो रिकरेंस। Hello. Dr. Mukul Patel sir is with us. As a panelist, I request Dr. Mukul Patel sir to please have a few words with us. Hello. Dr. Yes, sir. आवाज आ रही है बराबर? आ रही है, nicely, loudly. Very good. देखो डॉक्टर निकम और मैं बहुत अच्छे क्लोज फ्रेंड है और इतने अच्छे फ्रेंड है कि आज कम से कम 25 साल का एसोसिएशन है हमारे बीच में, लेकिन मैं सही दोस्त उसको मानता हूँ जो मार्गदर्शक हो और साथ साथ में उसकी तरक्की की आकांक्षा करे। इसीलिए मैं कुछ एज अ पैनलिस्ट मैं थोड़ा सा कुछ मॉडिफाई करूँगा। सबसे पहले डॉक्टर निकम ने बताया कि अरिवत श्रोणान प्राणाति अर्श, उन्होंने डेफिनेशन दी, उसमें उन्होंने बताया कि अरिवत मीन्स आरी की माफिक, उसको कील की माफिक जो पेन या वेदना करता है उसके लिए ये टर्म्स दी हुई है। एक्चुअली एक दूसरा मीनिंग भी है, अरी मीन्स दुश्मन शत्रु, तो शत्रु की माफिक जो डिजीज ह्यूमन बीइंग को पीड़ा करती है या ह्यूमन बीइंग को परेशान करती है, इसीलिए उन्होंने बताई ये महाअगत की महाअगत ने समाविष्ट किया। तो उन्होंने एक दूसरा परस्पेक्ट अरी मीन्स दुश्मन की माफिक इस तरह से बताया। दूसरी बात स्फिंक्टरोटॉमी और फिशर की मॉडर्न ट्रीटमेंट के लिए डॉक्टर निकम ने ऐसा बोला कि जो भी मॉडर्न मॉडलिटीज है, जो भी ट्रीटमेंट है, उसमें एक तो डायलेटेशन है, दूसरा स्फिंक्टरोटॉमी, चाहे वो लेटरल हो, चाहे वो पोस्टीरियर हो, चाहे
आप उसको किसी तरह से भी करो, तो उसमें वो फेल्योर है। उसमें उन्होंने तीन रीजन बताए, एक तो बोला डिस्ट्रॉय सेक्सुअल लाइफ, दूसरा बोला उन्होंने कि फिशिज नहीं लेकिन गैसेस और लिक्विड स्टूल इनकॉन्टिनेंस। तो मैं उसमें थोड़ा डिफरेंट मत मेरा प्रदर्शित करता हूँ कि कोई भी ट्रीटमेंट है उसके प्रोज एंड कॉन्स होते हैं, चाहे वो आयुर्वेद हो, चाहे वो एलोपैथ हो, चाहे होम्योपैथ हो, चाहे कोई भी ट्रीटमेंट हो। आज इतने सालों से, इतने समय तक कुछ ना कुछ नया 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 इन्वेंशन होता रहा, और उसके बाद कुछ ना कुछ नया आउटपुट होता रहा। हम ऐसा सोचते थे कि पहले सिर्फ एनल स्ट्रेचिंग से ही हम फिशर मैनेज करते थे, सिर्फ डायलेटेशन करो और फिशर मैनेज हो, लेकिन कई सालों तक ये सिनारियो चला, और उसके बाद धीरे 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 उसमें भी बहुत सारे ड्रॉबैक्स आए, और धीरे धीरे वो आउट ऑफ डेट होने लगा। उसके बाद आया स्फिंक्टरोटॉमी। स्फिंक्टरोटॉमी में लेटरल और पोस्टीरियर दोनों स्फिंक्टरोटॉमी आई। पोस्टीरियर में की होल डिफॉर्मिटी होती थी, उसमें सॉइल लीकेज होता था, तो इसीलिए उन्होंने पोस्टीरियर से ज्यादा लेटरल स्फिंक्टरोटॉमी प्रिफर किया। तो उसमें भी आपने देखा उसकी स्लाइड्स में कि उसमें भी रिकरेंस रेट है, तो रिकरेंस रेट है दैट मींस उन्होंने कुछ तो स्टडी किया, और स्टडी करने के बाद उन्होंने अपने जो भी स्टडी थे उसमें हर डॉक्टर का अलग अलग रिकरेंस रेट था। एक डॉक्टर का 30% था, एक का 6% था, एक का सिर्फ 0% था। तो दैट मींस कि जो जो सर्जन है उन्होंने जो जो भी काम किया उन्होंने कुछ डॉक्यूमेंटेशन किया, और डॉक्यूमेंटेशन करने के बाद उन्होंने कुछ आउटकम निकाला, और उनके बाद उन्होंने वो पब्लिश किया। हर पेशेंट के डॉक्टर से उसकी स्किल अलग अलग होती है, तो स्किल के हिसाब से भी रिकरेंस रेट डिपेंड करता है, और साथ साथ में वो एज अ ट्रीटमेंट उससे भी वो डिपेंड करता है। तो डॉक्टर निकम उन्होंने जो भी ट्रीटमेंट उन्होंने बताया, वेरी गुड एंड वेरी एक्सेलेंट ट्रीटमेंट आयुर्वेद हिसाब से उन्होंने बताया कि घृत डालो, घृत से उसको स्निग्ध करो, और स्निग्ध करने के बाद उसको धीरे धीरे स्फिंक्टर, उन्होंने एक अच्छा नाड़ी यंत्र खुद बनाया हुआ है, मैंने वो देखा हुआ है और मैं बहुत अप्रिशिएट किया था। आज तक बहुत सारे आयुर्वेदिस्ट इनोवेटिव नहीं है, डॉक्टर निकम बहुत सारे इनोवेटिव है, बहुत सारे कुछ नए नए थिंग्स उसके स्टूडेंट्स को और सब लोगों को देते रहते हैं। तो उन्होंने वो नाड़ी यंत्र बनाया, और धीरे धीरे उसकी डायलिटेशन, उन्होंने नाड़ी यंत्र सर्कुलर डायलिटेशन का उन्होंने कॉन्सेप्ट रखा। उससे क्या होगा कि जो स्फिंक्टर है उसकी फाइबर से वो ब्रेक नहीं होंगे, तो पूरा स्फिंक्टर धीरे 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 वो डायलेट होगा, और उसकी वजह से वो स्पाज़म रिलीव हो जाएगा। तो ये बात उन्होंने बहुत अच्छी से बताई। अच्छा, अभी जो सबसे मेन है उन्होंने बताया डिस्ट्रॉय सेक्सुअल लाइफ। तो स्फिंक्टरोटॉमी से या स्फिंक्टरेक्टॉमी से जो भी डिस्ट्रॉय सेक्सुअल लाइफ बताई हुई है, उसमें ऐसा है कि जब एनल कोइटस करते हैं तो सामने वाले पार्टनर को सेटिस्फेक्शन नहीं होती है। अभी सेक्सुअल लाइफ मींस व्हाट, तो उसमें तीन कैटेगरी है। एक तो है कामेच्छा मींस सेक्सुअल डिजायर, दूसरा है कामोत्थान मींस एक्साइटमेंट, और तीसरा है काम तृप्ति मींस ऑर्गेज्म या एजुकेशन। तो ये जो हमारी इसमें बताई हुई है डिस्ट्रॉय सेक्सुअल लाइफ, वो काम तृप्ति की हिसाब से बताई हुई है कि जब उसको कामेच्छा भी हुई, कामोत्थान भी हुआ, लेकिन काम तृप्ति इसीलिए नहीं हुई कि वो पैसेज उसको टाइट नहीं हुआ, एकदम पेस्टुलसेनस जैसा हो गया। तो वो जो भी सर्वे है वो मैंने इंटरनेट से मैंने पढ़े हुए हैं, और बहुत सारे रिसर्च पेपर भी उससे हुए हैं। तो उसका अल्टीमेटली जो सूर है वो इस पर्सपेक्टिव से है कि जो डिस्ट्रॉय सेक्सुअल लाइफ है वो सामने वाले पार्टनर की होती है। अच्छा, तीसरी बात उन्होंने, दूसरी बात बताई उन्होंने एनल ग्लैंड के बारे में। उसमें मेरा थोड़ा मत मतांतर है। एनल ग्लैंड उन्होंने बताया, उन्होंने ऐसा बताया कि एनल ग्लैंड कुछ काम नहीं करती है शरीर में। फिर बाद में उन्होंने बताया कि नहीं, कुछ तो भी ग्लैंड है दैट मींस कुछ काम करती है, लेकिन उसकी फिजियोलॉजिकल एक्शन ये है कि जब एनल ग्लैंड में से एक
कुदरती सिक्रीशन होती है, जैसे हमारी बकल में हमारी लाल स्राव होती है और पूरा बकल कैविटी म्यूकस से स्निग्ध रहता है, वैसे ही एनल ग्लैंड पूरी रेक्टल म्यूकोसा को स्निग्ध करती है, आसपास के सब कोशों को स्निग्ध करती है और हेल्दी और बैक्टीरियल फ्री एनवायरनमेंट बनाने के लिए। म्यूट हो गए सर। तो उसके हिसाब से यदि डक्ट में ऑब्स्ट्रक्शन होगा तो एनल ग्लैंड में सिक्रीशन नॉर्मल नहीं होगी, एनल ग्लैंड में इंफ्लामेशन आ जाएगी, या फिर डक्ट के द्वारा उसमें फिशेज चला जाएगा, डक्ट में इंफ्लामेशन होगी, इंफेक्शन होगी, उसमें से कुछ तो भी एनोरेक्टल प्रॉब्लम होगा। तो इसी तरह से हम ग्लैंड को नजर में रखते समय ये ध्यान रखना चाहिए कि जब भी कुछ ना कुछ ऐसे द्रव्य इस्तेमाल करें ताकि एनल ग्लैंड को अपना फिजियोलॉजिकल एक्शन करने के लिए बहुत अच्छा बल मिले। तो इसके लिए उन्होंने जो घृत चिकित्सा बताई, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट एंड एक्सेलेंट उन्होंने बताया कि घृत से किसी भी प्रकार का इन्फेक्शन प्रिवेंट होता है। आज की डेट में मैं बताऊं कि कोरोना वायरस, आज की डेट में रिसर्च पेपर हुआ है कि आप नोस्ट्रिल में कुछ तो भी घृत या ऑयल पेंट करते हो या दो नस्य करते हो तो उसमें कोरोना वायरस की इन्फेक्शन भी प्रिवेंट होती है। और प्रिवेंट कितने होती है, दो दो तीन तीन दिन तक उसकी इफेक्ट रहती है, उसकी जो लिपिड कोटिंग है उसको डिस्ट्रॉय कर देती है। तो ये बात हुई। अभी तीसरी बात जो मुझे कहनी है कि जो डॉक्टर निकम ने बताया कि एनल ग्लैंड के बाद उन्होंने बताया, हाँ, डायलेटेशन के बारे में कि सन्निरुद्ध गुद और दूसरा बताया निरुद्ध प्रकाश, बराबर है ना, मैं समझता हूँ। बरोबर, एकदम बरोबर, यस। हाँ, तो उनकी लाइन ऑफ ट्रीटमेंट उन्होंने बताई कि एक लकड़ी को जैसे घृत में हम भावित करते हैं, हर रोज उसको घृत से भावित करते हैं तो उसमें भी मार्दवता आती है और ठीक तरह से उन्होंने वैसे ही वही प्रिंसिपल से उन्होंने धीरे धीरे करके उसको डायरेक्ट करने के लिए सुश्रुत संहिता में बताया हुआ है। तो सुश्रुत संहिता में जो बताया हुआ है वही प्रिंसिपल पे उन्होंने काम किया और उन्होंने फैंटास्टिक रिजल्ट मिले। दैट मीन्स कि हमको आयुर्वेद लाइन से भी सोचना चाहिए और आयुर्वेद की टर्मिनोलॉजी में, आयुर्वेद की टर्मिनोलॉजी में पेन के लिए बहुत सारे जगह पे उन्होंने संहिता में मेंशन किया हुआ है। खास करके ऐसा लिखा है कि परि सर्वतो भावेन कृतात्वाव इति चिन्नति इव बत्स्यादिनी इति परिकर्तिका। डलन का ये सेंटेंस है, डलन ने परिकर्तिका सिर्फ प्रसूति की उसमें नहीं बताई है, उदावर्त में, पुरुषज उदावर्त में, व्यान आवृत अपान में, अर्षपूर्व रूप में परिकर्तिका का मेंशन किया हुआ है, सहज अर्ष में किया है, कफज अर्ष में किया है, वातज अर्ष में किया है, वातज अतिसार में किया हुआ है, विरेचन के हिनयोग में परिकर्तिका का मेंशन किया हुआ है, परिकर्तिका व्यापद ऑफ विरेचना इज अ मोस्ट कॉमन थिंग्स। तो ये जो छोटी छोटी जो चीजें हैं वो डॉक्टर निकम ने बहुत अच्छी तरह से डिस्क्राइब की, लेकिन उसमें से मैंने ये सिर्फ इतने डिजीज में परिकर्तिका ऐड की मेरी ओर से उसको पूर्ति करने के लिए। दूसरी बात है पेन, तो पेन के लिए आयुर्वेद में बहुत सारी टर्मिनोलॉजी है, उसमें सबसे ज्यादा है गुद तोद, गुद रुजा, गुद शूल, गुद रुक, गुद भेदा, गुद वेदना, गुद भेदन वत वेदना, सशूल उपवेश्यम, गुद दाह, गुद दाह सह मल प्रवृत्ति, गुद पाक, गुद चोष, गुद उपदेह, गुद गौरव और गुद कंडू। ये सब संवेदना की फीलिंग है और सब ये जो टर्मिनोलॉजी है अलग अलग जगह पे, अतिसार में, कोई ग्रहणी में, कोई अर्श में, कोई बगंदर में, तो ये टर्मिनोलॉजी को देख के उसकी इंटरप्रिटेशन आयुर्वेद के अनुसार करनी चाहिए। बाकी जो लेक्चर था वो फैंटास्टिक था, बहुत सारा नया नया मुझे भी जानने को मिला और डॉक्टर निकम को मैं बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ कि इसी तरह से वो अरेंज करे और कुछ डिफरेंट व्यू, कुछ डिफरेंट सोच लोगों के समक्ष अपना रजू करे। और मैं समझता हूँ और भी अच्छे अच्छे उसकी जो भी प्रेजेंटेशन आएगी हम उसके साथ जुड़ेंगे।
थैंक यू वेरी मच सब ऑर्गेनाइजर को और सब लोगों को. थैंक यू डॉक्टर मुकुल पटेल सर. रियली इट्स अवर प्रिविलेज फ्रॉम वी ऑल जूनियर प्रोक्टोलॉजिस्ट दैट वी गॉट यू एज अ पैनलिस्ट. एंड अगेन आई थैंक यू टू डॉक्टर निकम सर दैट फॉर अ फंटास्टिक लेक्चर. आई कंटिन्यू टू डॉक्टर आलोक गुप्ता सर इफ दे हैव एनी क्वेश्चन अदरवाइज वी विल कंटिन्यू. डॉक्टर आलोक गुप्ता सर. यस यस आई एम. One question is there. Please explain sclerotherapy in piles. That had happened. Repeated question. Repeated question. You go through the modern book. It is clearly mentioned how to work the sclerotherapy. Another okay. question is. Dr. Gajanan sir, Darvish. Or any participant who wants to ask directly, they please. Can raise their hands. I will unmute them and they can directly ask to Dr. Nikam, sir. Sir, please explain cold water seed bath in internal piles. Hmm. Can you hear? Okay. Yes, sir. Yes, clear. Yeah. Okay. Internal piles mein cold water seed bath kyo dena hai? हम कोई भी आयुर्वेद ट्रीटमेंट करना है मतलब सिर्फ मेडिसिन देना ऐसा नहीं होता है. दोषों का विचार करना होता है और जो इंटरनल पाइल्स होते हैं वो पित्तदर्शी या रक्तदर्श हो सकते हैं. रक्तदर्श मतलब रक्त जो है पित्त जो है रक्त के आश्रय से होता है. तो जब इंटरनल पाइल्स करते हो म्यूकोजा वाला होता है तो बेसिकली उसमें पित्त दोष समझ के उसको ट्रीटमेंट करना है तो शीत पानी ठंड पानी में बैठना जरूरी है. बहुत सारे पेशेंट बोलते हैं देखो गर्म पानी से बैठने के बाद दर्द ज्यादा होता है. सर आप अगर प्रैक्टिस करते हो तो पेशेंट्स क्या बोलते हैं उसके पर समझ लो. उसी वक्त आपको समझना चाहिए कि गर्म पानी ठंडा पानी में बैठने से उनका दाह शांत होता है तो उसी के लिए ठंडा पानी जरूरी है. अगर एक्सटर्नल पाइल्स करते हो तो इसमें पेन ज्यादा होता है तो इसमें आप यू कैन यूज हॉट वाटर. Sir, you have recommended growth for the basti. So, it's a plain growth or any medicated growth you used to do? Basically, if there is a pain, then you use estimodu growth. If there is no pain, you can use a normal growth. देखो, बहुत सारे बार patient आते हैं तो patient बोलता है कि संडास के बाद सर दर्द बहुत होता है. दर्द मतलब उनको पूछो जलन होता है. अगर जलन होता है उसकी कंडीशन रहेगा तो यू कैन यूज सरजरस मलम. इट इज अ बेस्ट मलम फॉर एप्लीकेशन आफ्टर सीट बाथ. अगर पेशेंट बोल रहा है कि नहीं सर मेरे को चुभने जैसी पेन ज्यादा है तो एट दैट टाइम यू यूज ऑयल एनी ऑयल. बट पेशेंट की कंप्लेंट क्या है कौन सा दोष के हिसाब से अनुसार ट्रीटमेंट करना जरूरी है ऐसा. Sir, do laxative is compulsory choice of drug in every anorectal patient or it depends on the symptoms? Secondly, same laxative to be given to all patients or it has different with different patients? No, same laxative given to the all patients. That is a castor oil with milk. 15 ml castor oil with 1 glass of milk. Agar कोई कोई पेशेंट्स लेता है पेशेंट्स लेने के बाद कुछ होता है सर अच्छा नहीं लगता है दैट टाइम यू यूज गंधर्व हरिते की चूर्ण इंस्टेड ऑफ दैट गंधर्व हरिते की चूर्ण. मुझे ये बात कहना है कि हम सब देखो आप मॉडर्न के डॉक्टर को फॉलो करोगे तो लैक्सिटी देते हैं तो वो कब लेते हैं लेने को कब कहते हैं लेने को कब कहते हैं बेड टाइम at the bedtime. Just seriously. Bedtime लेते हैं कि bedtime laxative देना ये गलत है. Bedtime laxative देना ये गलत है क्योंकि आपने क्या है अपन का लिए बोला है. अगर आपको कोई laxative देना है या milk अच्छा होना चाहिए हिसाब से तो you give it before the meal, before the dinner. Not at bedtime. हम यहाँ जो कैस्ट्रॉइल को सिर्फ लैक्सिटिव नहीं कहते
क्योंकि अपान के शास्त्र में क्षेत्र के कारण अपान वायु की वह रुक्षता आती है काफी, तो हमें क्या करना है, स्नेहन भी जरूरी है, इसी के लिए हम कैस्ट्रॉल देते हैं पेशेंट को और गुड ब्रेड। उसमें हमारी अपेक्षा ये है, जैसे पेशेंट को हम सुबह कैस्ट्रॉल दूध में दिया लेकिन पेशेंट खड़ा रहा, तो बेटर लीड गो डायरेक्टली टूवर्ड द एनस ड्यू टू ग्रेविटेशनल फोर्स। और हम बिफोर गो टू द बेड दिया है, पेशेंट सोएगा तो इट वर्क्स ऑन इंटेस्टाइन, एक ही लाइन में एक ही प्लेन में वो लैक्सिटिव जाएगा, स्नेहन जाएगा। तो धीरे धीरे आज हम लोग 60 या 40 ये रहेगा इंटेस्टाइन की लंबी, समझो पहले 5 इंच लंबाई स्नेहन होगी, दूसरे दिन उसके आगे 5 इंच, तो पूरा इंटेस्टाइन उसका स्नेहन होगा। तो इसी के लिए कैस्ट्रॉल जो काम करता है, एक तो स्नेहन का भी काम करता है, लैक्सिटिव का भी काम करता है, और दूसरी बात हम वात के ऊपर ट्रीटमेंट के हिसाब से वो ऑयल इज बेटर। सर वन क्वेश्चन, देयर आर यू यूजिंग मूर्छित एरंड तेल और प्लेन एरंड तेल? नॉट अ मूर्छित, ओनली प्लेन एरंड तेल। Okay, sir. Next question is, sir, please tell the importance and uses of jatyadi and yashtimudu ghrut according to dosha. Basically, dosha, देखो, ये जो सब medicine है, jatyadi है, yashtimudu है, yashtimudu इसी के लिए बताया है कि yashtimudu, if there is a pain, सुश्रुत ने typically, आप रुग्णों को pain है, वेदना है, तो एसटी मधु यूज करो। और जात्यादि तेल का जो रोल है वृण रोपण के हिसाब से है, देयर इज नथिंग, अगर जात्यादि के जगह आप प्लेन घृत भी यूज करोगे तो भी फायदा होगा। सर वन मोर क्वेश्चन, इफ एज अ फिशर इज अ डिजीज ऑफ वाता एंड यू हैव एडवाइस इज लॉट ऑफ स्नेहन टू हिम, ओनली अ बस्ती और अ लोकल स्नेहन with a whole body snare is also important or it has any significance or only local basti is sufficient? No. जैसे internal snare जरूरी है पहला, और उसके साथ बाहर का snare करके तो ज्यादा फायदा होगा, patient get benefited fast। देखो जैसे हम skin के ऊपर रुक्षता दिखती है तो सीधा skin पे नहीं आती, वो अंदर से आती है, अंदर से आती है। देखो अभी हम जैसे मैं सोचता हूँ, देखो बेड टाइम बिफोर डिनर क्यों देना है, देख आपको प्रोजेक्ट दिखाता हूँ, इंटेस्टाइन है, ये सिरिंज है, दिख रही, यू कैन वॉच इट, यस सर, ये सिरिंज है, यू कैन वॉच इट, ये सिरिंज में ये जो व्हाइट दिख रहा है ना, ये स्टूल है, और ये ऊपर का जो पार्ट है ये है अपना इंटेस्टाइन, ओके, और ये जो गुद का भाग है एनस आगे का, जब एनस क्लोज रहे कि पिस्टन मल पीछे रहे तो यह वात होता है, जब एनस खुल जाएगा ये वात निकल जाएगा तब जाके स्टूल आएगा, तो इसको अनुलोमन कहते हैं। जब हम खाना खाते हैं तो खाना डाइजेस्ट होने के बाद पहले खाना यह आएगा, मल तैयार होगा, उसके बाद लैक्सिटिव देने से कोई फायदा नहीं, आपको अनुलोमन या जो कुछ देना है अपन काली बिफोर द फूड। One more question. Fistula can be treated, the fistula, by pouring tikshna kshara in a fistula track. Tomorrow. So, you can ask this question tomorrow, I will show you. Yeah, yeah. Okay. Sir, for internal piles, for every grade, do the line of treatment, the surgical line of treatment is same? For second degree, third degree and fourth degree? No, basically if you use the pratisarneshar, it can use from first degree to fourth degree, no problem. But if you are not using the pratisarneshar, then ligation is more important in second, third, fourth degree. With your experience, if we want to use a pratisarnik shar for the internal piles, what precaution is
as a guru, what pinpoint precaution we should take while using the pratisarnik shara, including the quality of shara? So first of all, if you want to use the kshara, it should be prepared yourself. Don't depend on anybody. Don't depend on anybody. If you prepare kshara properly, and then internal piles, you use only mrudu kshara. Don't use the madhyam kshara or tikshna kshara. But most of the audio and video shows in market, they show the preparation of tikshna kshara only. Never show the how to prepare mrudu kshara. So basically, you never add any material in that kshara, then it is become mrudu kshara. Okay. Yeah. And you need to, if you take mrudu kshara and put it some time, there will some water will come upside. You use that water, don't apply the paste. Kshar jal, jo kshar mein rehta hai, jo pratik sarnik kshar banane ki mujhe kshar jal rehta hai thanda. So you use kshara gel for internal piles. Don't use directly kshara. It is so more painful. Okay. In last conference I have shown, you can see in Aurangabad conference I have shown by brush I am using that mrudu kshara. Can you understood? Yes, yes. Mm-hmm. And before kshara, give the ghrutabasti and apply the ghrut over the pile mass before, then just swap it, and after that you apply the pratisarnik kshara. Put for some time, and after wash that kshara, after that feel again you use the ghrut, estimado ghrut. Some little burning pain is there for 1 to 2 hours, after that there will be no pain, but after that you use the basti, there will be no chances of any infection, nothing. Regarding the proctoscope you are using for the ligation before the application of kshara, the proctoscope is routine proctoscope, because I think routine proctoscope is having a little less lumen. It's difficult to handle a needle in that year proctoscope. No, it should be required a good proctoscope. And we can take it, that proctoscope, which is in the stapler, they use the staplers. In stapler, they are given the proctoscope. That is a good proctoscope for that this type of treatment. Okay, and the Vicryl, which Vicryl you use? 20, 20 Vicryl. 20 Vicryl. With round body needle? Yeah, round needle, 30 mm. 30 mm. Mm-hmm. Gajanan sir? I think some specialty related question that is not today's question. It is a great pleasure to hear your lecture, sir. We learned so many new things from you. Mm-hmm. Thanks a lot for sharing a valuable information with us, sir. Yeah, I request all the participants to give a clap. I am muting all. Clap. For so nice tomorrow's topic will be Ayurveda principle for infective diseases. Topic will be 4:30. शब्द देतो शब्द देत नाही.
म्यूट करिए, आवाज बहुत ज्यादा भी हो गया, स्लैप कर दिया तो बात गिरीश थोड़ी सी भून जाते दो प्लीज, म्यूट ऑल गिरीश।